बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, वी आर बैक विद लेक्चर नंबर 27। आई एम आसिफ मुनीर, टीचिंग यू CSC 271 डेटाबेस सिस्टम्स। लेट्स स्टार्ट विद द समरी ऑफ द प्रीवियस लेक्चर। इन प्रीवियस लेक्चर वी कवर द रिमेनिंग एक्टिविटीज दैट वर इन्वॉल्व इन बिल्डिंग द कंसेप्चुअल डाटा मॉडल and we went through all the steps that were involved in building the conceptual data model, and all those steps or activities resulted in some documentation that were in the form of entity relationship model or enhanced entity relationship model plus the data dictionary or the relevant documentation that were basically extracted from those steps. Then we started the chapter number 16, that was the logical database design. And in logical database design, we basically wanted to convert the conceptual data model into a relational model. And as I discussed in my previous lecture, that it is not necessary that you should always follow these steps, that you perform the conceptual data model using enhanced entity relationship model or entity relationship model, and then you convert it into a relational model using the logical data model. It might be different for different systems, like as I discussed earlier, that suppose if you opt for the object oriented model, then you the same model, that is the conceptual model, could be basically considered as the logical model as well. So this depends upon the type of technique or approach that you are basically using for a particular database system. So we started our discussion for mapping the conceptual data model into the logical database model, that was in the form of relational data model. And we went through and discussed a number of rules that were used to basically map or convert the conceptual data model entities, relationships, and the other constructs into the logical database model. So I already discussed that if we compare the conceptual data model and the logical data model, then it seems that the logical data model is easy as compared to conceptual data model, in the sense that in the conceptual data model we need to start from the scratch, and that is not the case in the case of logical database model. So logical data model has already some documentation or input involved. So the conceptual data model is there to basically is available. By the help of the conceptual data model, what you can do, you can convert that conceptual data model into logical data model. So we start with the today's lecture, but before starting the lecture, I just want to remind you that we just covered the first activity in the logical data model, that was derive the relations for the logical data model. And we saw that how from the entity relationship model or enhanced entity relationship model and the other documentation that was basically extracted in the conceptual data model phase, that was used to derive the relations. And the second activity was now to ensure that the relations that we have basically created, they are well formed or well structured. And there is a technique that is called normalization, that is used to basically to aid the database design phase. And this also helps to validate the
relations that are basically extracted in the previous activity. So we will jump from this place, 16, chapter number 16, to chapter number 13, that is normalization, and we will see that how basically normalization process works and what actually basically normalization process is. So we start with the chapter number 13, that is normalization. Let's start with the first topic of this chapter, and it is always recommended that whenever you are going for any particular topic or concept, the first question that should come to your mind is, what is the purpose of this thing? Why this thing should be studied, or what is the concept behind that thing? So the first thing that, or the first question that should be in your mind is that, what is the purpose of the normalization? So we are going to study the normalization, but what is the purpose of this process? So first of all, we concentrate on the purpose of the normalization. So normalization is a technique for producing a set of suitable relations that support the data requirements of an enterprise. So if we concentrate on this purpose, it means that normalization is a technique that is used upon basically the relations of the database. If we are specifically talking about the relational model, so this is applied on the relations, and keep in mind this technique will be applied on all the relations that are involved in that particular database. And the purpose is that we are able to produce suitable relations, and keep in mind that these relations will support the data requirements of an enterprise. So the concept is quite clear. कि जैसे हमने पहले डिस्कस किया था कि जो आपका ये सिस्टम होगा वो अब इट शुड रिप्रेजेंट ऑल द रिक्वायरमेंट्स ऑफ एंटरप्राइज और ऑल द यूजर्स रिक्वायरमेंट्स. कीप इन माइंड कि जितने यूजर ग्रुप्स एग्जिस्ट करते हैं उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, उन तमाम की रिक्वायरमेंट्स, उन्होंने जो जो ट्रांजेक्शंस करनी है, जिस किस्म के डाटा के ऊपर ट्रांजेक्शंस करनी है, उन सबको कवर करना चाहिए. तो यही एम हमारा शुरू से डाटाबेस का था, तो नॉर्मलाइजेशन का भी डेफिनेटली इन सम वट वे वही वाला एम है. तो अब मसला ये है कि नॉर्मलाइजेशन, बहरहाल एक चीज़ जहन में रखनी है कि नॉर्मलाइजेशन इज़ अप्लाइड ऑन रिलेशंस, टेबल्स के ऊपर अप्लाई किया जाती है ये वाली टेक्निक. और उस टेक्निक का मकसद ये होता है कि देखा जा सके कि आया कि वो रिलेशंस या ये टेबल्स जो हमने बनाए हैं वो आया कि ठीक हालत में या एक सूटेबल फॉर्म में है, नॉर्मल फॉर्म में है, ताकि इस चीज़ को इंश्योर किया जा सके कि इट विल सपोर्ट, दीज रिलेशंस विल सपोर्ट द डेटा रिक्वायरमेंट्स ऑफ द होल एंटरप्राइज. तो हमारा जो मकसद होता है नॉर्मलाइजेशन का वो ये होता है. अब कीप इन माइंड कि हम बात कर रहे हैं जी कि हमारे जो रिलेशनल मॉडल है उसके अंदर जो रिलेशंस होंगे वो सूटेबल हों. तो सूटेबल से मुराद क्या है? अब सूटेबल किसको, हम किस किस्म के एक रिलेशनशिप को जो है वो सूटेबल कहेंगे, ये हमें जो है आइडेंटिफाई करना है. तो मतलब आपको जब उस डेफिनेशन की तो समझ आ गई, लेकिन उसमें अब थोड़ी सी कम्प्लेक्सिटी है कि कौन से ऐसे टेबल्स हैं या रिलेशंस हैं जिनको हम कहेंगे जी ये सूटेबल हैं. तो उसके लिए हम देखेंगे कि कुछ ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी उन टेबल्स की, उन रिलेशंस की, जिसको फिर हम कहेंगे जी कि अगर वो उन कंडीशंस पे फुलफिल करते हैं वो वाले टेबल्स, तो हम उन टेबल्स को सूटेबल रिलेशंस या नॉर्मलाइज्ड रिलेशंस कह सकते हैं. पहली जो कैरेक्टरिस्टिक है, इट मींस, इट सेज के जी द मिनिमल नंबर ऑफ एट्रीब्यूट्स नेसेसरी टू सपोर्ट द डेटा रिक्वायरमेंट्स ऑफ द एंटरप्राइज. कि किसी भी रिलेशन के अंदर मिनिमल नंबर ऑफ एट्रीब्यूट्स होने चाहिए दैट आर नेसेसरी टू सपोर्ट द डेटा रिक्वायरमेंट्स ऑफ द एंटरप्राइज. बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जी आपने उस टेबल के अंदर कोई ऐसे एट्रीब्यूट्स शामिल नहीं करने जिनका कोई उसमें इस्तेमाल ही ना हो रहा हो. मसलन फ़र्ज़ करें कि मसलन एक स्टाफ का जो है वो टेबल है, और स्टाफ के अंदर हम उसके जो है फादर
कि कोई पर्सनल इन्फॉर्मेशन शामिल करना शुरू कर दें, मतलब देखें मे बी फादर नेम की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन इन केस आपका कोई ऐसी सिचुएशन है कि फादर नेम यूज़ होता है, हम फादर का ऑक्यूपेशन यूज़ करना शुरू कर दें, फादर की एज स्टोर कर लें, फादर की कोई और प्रॉपर्टीज़ यूज़ कर लें, या मसलन फ़र्ज़ करें हम जो स्टाफ के डिपेंडेंट्स हैं, उसकी वाइफ है, स्पाउस है, या उसके चिल्ड्रन है, उनकी कोई पर्सनल डिटेल्स जो है अपने पास रखना चाहें, तो मतलब आया कि उन एट्रीब्यूट्स की हमें ज़रूरत भी है या नहीं है। तो हमने सिर्फ उतने एट्रीब्यूट्स वो कम से कम उस टेबल के अंदर रखने हैं जो उस ऑर्गेनाइजेशन की जितनी भी ट्रांजैक्शंस हैं उनको सपोर्ट करने के लिए काफ़ी हो। तो ये पहला इम्पॉर्टेंट जो है फीचर है सूटेबल रिलेशन का या नॉर्मलाइज्ड रिलेशन का, कि आपके जो है वो कम से कम एट्रीब्यूट्स होने चाहिए जो तमाम डेटा रिक्वायरमेंट्स ऑफ द एंटरप्राइज को सपोर्ट कर रहे हो। दूसरे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ये है कि जी जो एट्रीब्यूट्स लॉजिकली रिलेटेड हैं, ठीक है, एट्रीब्यूट्स जिनका लॉजिकली आपस में कोई रिलेशनशिप है, ठीक है, दैट आर प्रेजेंट इन द सेम रिलेशन, उनको एक ही टेबल के अंदर रखना है आपने। तो मतलब ये एक और अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि मसलन अगर स्टाफ से रिलेटेड कोई एट्रीब्यूट्स हैं तो दे शुड बी प्रेजेंट इन द स्टाफ। इसी तरह जो प्रॉपर्टी फॉर रेंट से रिलेटेड जो आपके एट्रीब्यूट्स हैं दैट शुड बी प्रेजेंट इन द प्रॉपर्टी फॉर रेंट टेबल। इसी तरह जो आपका कोई क्लाइंट की इंफॉर्मेशन है जो एट्रीब्यूट्स हैं दे शुड बी प्रेजेंट इन द क्लाइंट। तो मतलब ये सारी जो एट्रीब्यूट्स हैं जो कि लॉजिकली एक दूसरे से रिलेटेड है, जो एक ही ग्रुप से बिलोंग करते हैं, एक एंटिटी से बिलोंग करते हैं, दे शुड बी प्रेजेंट इन द सेम रिलेशनशिप रिलेशन और टेबल। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि वी दैट इज अगेन द ऑब्जेक्टिव ऑफ द डेटाबेस अप्रोच कि वी हैव टू मिनिमाइज द रिडंडेंसी। ठीक है, व्हाट डज इट मीन कि मैंने आपसे कहा था कि आप रिडंडेंसी को कभी भी इलिमिनेट नहीं कर सकते, आपने क्या करना है कि रिडंडेंसी को मिनिमाइज करना है। ठीक है, और व्हाट डज वी मीन बाय मिनिमाइजिंग द रिडंडेंसी कि जी यू नीड टू डुप्लीकेट एन एट्रीब्यूट इन सर्टन सिचुएशंस, कि जी आपने कुछ सर्टन सिचुएशंस में ही डुप्लीकेट करना है एट्रीब्यूट्स को, कि मसलन जी एक एट्रीब्यूट है उसको बाज़ औक़ात आप प्राइमरी की को डुप्लीकेट करते हो, खुद से रिडंडेंट करते हो टू रिप्रेजेंट अ रिलेशनशिप, और दैट रिडंडेंट प्राइमरी की एक्ट्स एज अ फॉरेन की। ठीक है, तो इस किस्म की सिचुएशंस के अलावा या बाज़ औक़ात कुछ परफॉर्मेंस को इन्हांस करने के लिए आप डुप्लीकेशन करते हो एट्रीब्यूट्स की, लेकिन उसके अलावा इट शुड बी नोटेड कि जी कोई भी एट्रीब्यूट जो है वो आप उसको रिपीट जो है वो रिडंडेंसी उसकी नहीं करेंगे। ठीक है जी, और कीप इन माइंड के जो हम जो फॉरेन कीज जो है वो हम ऐड करते हैं उसका मकसद जो है आपको पता है कि उस रिलेशनशिप को जो है वो आइडेंटिफाई करना होता है जो हमने उन दो एंटिटीज़ के दरमियान एग्जिस्ट करता है, एंड यू नीड टू जॉइन दीज टू टेबल्स। और आपको पता है कि जॉइन, जैसा कि आपने DML के अंदर बड़ी डिटेल के साथ रिलेशनल अलजेब्रा में भी और DML स्टेटमेंट्स में भी हमने पढ़ा था कि जी किस तरह हम जो टेबल्स के ऊपर जॉइन लगाते हैं, तो जॉइन के लिए ज़रूरी ये होता है कि आपकी कोई कॉमन एट्रीब्यूट होना चाहिए जिसके ऊपर जो है वो जॉइन कंडीशन जो है वो बेस कर रही होगी। तो आई अगेन सम अप कि जी हम सूटेबल रिलेशंस किन को कहते हैं या नॉर्मलाइज रिलेशन कौन से होते हैं। तीन चीज़ें होनी चाहिए। पहली बात कि एक टेबल के अंदर कम से कम वो एट्रीब्यूट जो उस यूजर्स की ट्रांजैक्शन को सपोर्ट करने के लिए होने चाहिए या उस जो ऑर्गेनाइजेशन जिसके लिए हम ये डेटाबेस बना रहे हैं उसकी तमाम रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए जो कम से कम एट्रीब्यूट चाहिए वो। दूसरी बात, जो लॉजिकली रिलेटेड एट्रीब्यूट्स हैं दे शुड बी प्रेजेंट इन द सेम रिलेशन और टेबल, कि जो एक ही टेबल से बिलोंग करते हैं उन सबको एक ही टेबल में रखें। और तीसरी चीज़ यह है कि रिडंडेंसी मिनिमल होनी चाहिए, कम से कम होनी चाहिए, क्योंकि रिडंडेंसी जो है ये एक बहुत बड़ा इशू है। हम देखेंगे कि जी रिडंडेंसी के नुकसान क्या है, रिडंडेंसी होगी तो उसमें हमें फिर बहुत सारे इश्यूज़ का सामना हो सकता है। अब हमने ये तो डिफाइन कर लिया जी कि जो हमारे नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस था वो ये था कि जी हम वो ये था कि नॉर्मलाइजेशन हम इसलिए करते हैं ताकि हमें वेल स्ट्रक्चर्ड रिलेशंस मिलें, नॉर्मलाइज्ड रिलेशन मिलें, सूटेबल रिलेशन मिलें, और दे शुड सपोर्ट द डेटा रिक्वायरमेंट्स ऑफ द एंटरप्राइज। फिर हमने देखा जी अच्छा
हमने कहा जी सूटेबल रिलेशंस, तो सूटेबल रिलेशंस की करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं वो भी हमने देख ली। अब हम देखते हैं कि अगर हम ये ऑब्जेक्टिव अचीव कर लेते हैं कि हम अपने जो रिलेशंस हैं लॉजिकल डाटा मॉडल के अंदर या डेटाबेस डिज़ाइन के अंदर, अगर हम अपने रिलेशंस को सूटेबल या नॉर्मलाइज कर लेते हैं तो उसका हमें फ़ायदा क्या होगा, तो उसके दो इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स हैं जी। पहला बेनिफिट ये है कि इट विल बी ईजियर फॉर द यूज़र टू एक्सेस एंड मेनटेन द डाटा। हम देखेंगे कि अगर उनमें रिडंडेंसी कम है, उनमें एट्रीब्यूट्स लिमिटेड हैं, सिर्फ वही हैं जिनका इस्तेमाल होता है, फालतू कोई नहीं है जिनका इस्तेमाल नहीं होता, ठीक है। और फिर वही है कि जी उनको अगर रिडंडेंट नहीं है तो फिर हमें उससे बहुत सारा इजी है कि जी आप उसको एक्सेस इजीली कर सकते हैं, आप उसको मेंटेन कर सकते हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब आपकी रिडंडेंसी कम होगी, एट्रीब्यूट्स कम से कम होंगे, जो सिर्फ काम के हैं वही होंगे, तो डेफिनेटली इट विल टेक अप मिनिमल स्टोरेज स्पेस ऑन द कंप्यूटर। क्योंकि कीप इन माइंड कि व्हेन एवर यू आर डीलिंग विद द डेटाबेस सिस्टम्स, तो स्टोरेज स्पेस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर। क्यों? क्योंकि डेटाबेस में ह्यूज अमाउंट ऑफ डाटा होता है और यू नीड टू बी वेरी केयरफुल कि आप कोई ऐसे एट्रीब्यूट्स या आपका जो डाटा मॉडल है, लॉजिकल डाटा मॉडल, वो इस तरह का नहीं है कि वो कोई एक्स्ट्रा एट्रीब्यूट्स आप रख रहे हैं या उनकी एक्स्ट्रा कोई लेंथ डिफाइन कर रहे हैं, तो उससे फिर आपकी स्पेस की रिक्वायरमेंट्स जो है वो बढ़ती जाती हैं, तो यू नीड टू बी वेरी केयरफुल। अब जो नॉर्मलाइजेशन की टेक्निक है, कीप इन माइंड के ये जो है डेटाबेस डिज़ाइन में बड़ी हेल्पफुल हो सकती है और इसको हम दो मुख्तलिफ डिफरेंट अप्रोचेज हैं उसके थ्रू यूज़ कर सकते हैं। इसको हम एज अ टॉप डाउन अप्रोच भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, और इसको हम एज अ बॉटम अप टेक्निक भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है जी। अब टॉप डाउन अप्रोच क्या थी, आपको याद होगा कि टॉप डाउन अप्रोच ऐसे थी कि हम बड़े लेवल पे बात करते हैं, जैसे ईआर मॉडलिंग थी हमारी, ठीक है, और फिर हम जो है उसको जो है ईआर मॉडलिंग के ऊपर जो है वो हम फिर जब उसको मैप करते हैं इनटू लॉजिकल डेटाबेस डिज़ाइन, तो वो फिर हम उसके ऊपर नॉर्मलाइजेशन अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह हम इसको एज अ बॉटम अप टेक्निक भी यूज़ कर सकते हैं टू क्रिएट सेट ऑफ रिलेशंस। और कीप इन माइंड के मतलब जिस तरह मर्जी इसको यूज़ करें, जो रिज़ल्ट होगा दैट विल बी द सेम। कि रिज़ल्ट दोनों अप्रोचेस का क्या है कि फाइनली हमें जो रिलेशंस मिलेंगे वो क्या होंगे, वो सूटेबल रिलेशन होंगे, वेल स्ट्रक्चर्ड रिलेशन होंगे या नॉर्मलाइज रिलेशन होंगे। कीप इन माइंड के चाहे कोई भी अप्रोच हम यूज़ कर रहे हैं, जो डाटा सोर्सेज हैं मतलब जो नॉर्मलाइजेशन है, कीप इन माइंड के जब भी हम यूज़ कर रहे हैं वो डेफिनेटली कुछ ना कुछ वो कहीं से इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करेगी। तो जो डेटा सोर्सेज हैं वो कौन हो सकते हैं, यूज़र्स हो सकते हैं, यूज़र रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन जिसके अंदर कंप्लीट रिक्वायरमेंट्स होती हैं यूज़र्स के हवाले से, फॉर्म्स आर रिपोर्ट्स दैट आर जनरेटेड बाय द एंटरप्राइज, मतलब कोई एग्जिस्टिंग उनकी डॉक्यूमेंटेशन है वो हो सकती है, या जो है डेटा डिक्शनरी या कॉर्पोरेट डेटा मॉडल है उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का, उससे हम कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो मतलब ये सारी कीप इन माइंड कि जी जब भी चाहे हम इसको एज अ टॉप डाउन अप्रोच यूज़ करें या एज अ बॉटम डाउन अप अप्रोच यूज़ करें, द रिज़ल्ट विल बी द सेम, कि द इट विल रिज़ल्ट इन द सेट ऑफ वेल डिज़ाइंड रिलेशंस। और हमने उनका फ़ायदा देख लिया कि अगर हमारे वेल डिज़ाइंड रिलेशंस होंगे, सूटेबल रिलेशंस होंगे, तो उससे फ़ायदा क्या होगा कि हमारा जो डाटा है उसको मेंटेन करना, उसको एक्सेस करना, इट विल बी इजी और इट विल टेक द मिनिमल स्टोरेज ऑन द डेटाबेस। अब जो दूसरी अप्रोच है, कीप इन माइंड के जी हम जो दूसरी अप्रोच है वो ये है कि वी कैन यूज़ नॉर्मलाइजेशन एज अ वैलिडेशन टेक्निक। के वैलिडेशन इन द सेंस, जैसे मैंने आपको बताया कि जो अप्रोच वन थी कि जी चाहे आप उसको टॉप डाउन में यूज़ कर लें या बॉटम अप में यूज़ कर लें, ठीक है, कि टॉप डाउन में ये है कि आपने ईआर मॉडलिंग की और ईआर मॉडल की मदद से जब रिलेशंस कन्वर्ट किए और फिर उनके ऊपर आप इसको वैलिडेशन के तौर पे जो है वो इसको यूज़ कर लें, और अब बॉटम अप में ये करें कि आप शुरू में ही जो है वो डाटा सोर्सेज से जो है वो इन्फॉर्मेशन लेके उनकी मदद से आप जो है वो रिलेशंस क्रिएट करने की कोशिश करें। और जो अप्रोच टू है कि जी आप इसको एज अ वैलिडेशन टेक्निक यूज़ कर सकते हैं टू वैलिडेट और बेसिकली वेरीफाई दी स्ट्रक्चर्स ऑफ द रिलेशन, के जी आपका रिलेशन सही स्ट्रक्चर में है, वेल ऑर्गेनाइज्ड है, वेल स्ट्रक्चर्ड है या नहीं है।
अब हम देखते हैं कि जो हमारे रिलेशंस हैं वो अगर उनमें रिडंडेंसी होगी या हमारे डेटाबेस डिज़ाइन के अंदर रिडंडेंसी होगी या अपडेट एनोमलीज होंगी, जो कि रिडंडेंसी भी एक अपडेट एनोमली की फॉर्म है, तो फिर उसका नुकसान क्या होगा, ताकि हमें बड़ा क्लियर हो जाए कि हमने क्यों अपने डेटाबेस के अंदर जो है वो रिडंडेंसी या अपडेट एनोमलीज जो है वो नहीं होने देनी। उसकी वजह यह है कि इन चीज़ को मतलब अवॉइड करने का तरीका क्या है, वो टेक्निक क्या है कि हम नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस अप्लाई करके देख सकते हैं कि हमारे डेटाबेस डिज़ाइन के अंदर जो है वो रिडंडेंसी नहीं है प्लस अपडेट एनोमलीज नहीं है। लेकिन कीप इन माइंड कि अपडेट एनोमलीज अगर हों या रिडंडेंसी हो तो उसके बहुत सारे नुकसान हैं, और उन नुकसान को हम पहले अच्छे तरह से समझेंगे ताकि हमें क्लियर हो जाए कि अगर हम जो है वो नॉर्मलाइजेशन परफॉर्म नहीं करेंगे तो देयर माइट एग्जिस्ट रिडंडेंसी प्लस अपडेट एनोमलीज, और फिर उनका फिर हमें क्लियर हो कि उससे क्या नुकसान होगा। लेकिन एक चीज़ याद रखें कि कोई ज़रूरी नहीं है कि जो है आप नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस अप्लाई करें, मतलब ये एक ऑप्शनल स्टेप है, अगर आप करते हैं मतलब रिकमेंडेड है, लेकिन ये कोई आपके ऊपर कंपल्शन नहीं है, लेकिन आपको जो है इसको ज़रूर यूज़ करना चाहिए, ताकि मसलन आप ये नहीं है कि अगर आपने एक डेटाबेस बना लिया और वो नॉर्मलाइज नहीं भी है तो स्टिल इट विल वर्क, लेकिन उसके अंदर इश्यूज आएंगे। मतलब ये नहीं है कि आप नॉर्मलाइजेशन अप्लाई नहीं करते तो ऐसा हरगिज नहीं है कि आपका जो वो डेटाबेस है वो काम ही नहीं करेगा, लेकिन आपने इस चीज़ को समझना है कि अगर वो नॉर्मलाइज नहीं है तो फिर क्या होगा कि उसके अंदर बहुत सारे इश्यूज़ आएंगे, जो हम थोड़ी देर में उनके ऊपर गौर से उनको देखेंगे कि वो क्या क्या इश्यूज़ हैं जो आ सकते हैं। अब पहली बात जो है इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है कि नॉर्मलाइजेशन हम इसलिए परफॉर्म करते हैं, कीप इन माइंड कि इट्स अ टेक्निक, इट्स अ प्रोसेस, इट्स एन अप्रोच दैट इज़ यूज्ड, और उसकी वजह यह है कि पहली चीज़ और कि जी हम पहली बात है ये रिलेशनल डेटाबेस के ऊपर करते हैं, ठीक है। पहला इसका एम यह है कि इट इज़ यूज्ड टू ग्रुप एट्रीब्यूट्स इनटू रिलेशंस टू मिनिमाइज डाटा रिडंडेंसी। पहली बात कि जी हम एक जैसे जैसे हमने वो बात की थी, वो जो वेल सूटेबल रिलेशंस है या वेल स्ट्रक्चर रिलेशन है, उनकी खास बात क्या है कि हमने कम से कम एट्रीब्यूट्स रखने हैं और जो लॉजिकली रिलेटेड है उनको एक ही टेबल के अंदर रखना है, और फिर रिडंडेंसी भी हमने कोई मिनिमल करनी है, कोई लिमिटेड करनी है, ठीक है। तो वही वाली बात है कि जो पहला एम मेजर यही है कि हमने एट्रीब्यूट्स को रिलेशंस के अंदर रखना है, ताकि और कुछ इस अंदाज में रखना है कि रिडंडेंसी कम से कम हो, ठीक है। अब अगर आप इस एम को अचीव कर लेते हैं, इफ़ यू आर एबल टू अचीव दिस थिंग कि जी आप रिडंडेंसी को मिनिमाइज कर लेते हो और जो आपके कम से कम एट्रीब्यूट्स रखते हो प्लस आप जो लॉजिकली रिलेटेड एट्रीब्यूट्स हैं उनको एक ही टेबल के अंदर रख लेते हो, तो व्हाट विल हैपन, व्हाट विल बी द बेनिफिट ऑफ दिस थिंग। तो बेनिफिट हमने ऑलरेडी डिस्कस किए थे, उसी की तकरीबन वो मतलब वेरिएशन है जी, कि अब किसी किस्म की भी अपडेट्स हैं जो कि आपने डाटा के ऊपर परफॉर्म करनी है, जो कि डाटाबेस के अंदर पड़ा हुआ है, तो यू विल रिक्वायर मिनिमल नंबर ऑफ ऑपरेशंस एंड देयर विल बी रिड्यूस्ड अपॉर्चुनिटीज फॉर डाटा इनकंसिस्टेंसीज के जी आपका अगर डाटा रिडंडेंट है, बार बार आया है कोई भी चीज़, तो कोई भी चेंज करते हैं आप किसी किस्म का, कोई अपडेट परफॉर्म करते हैं, तो यू नीड टू अपडेट मल्टीपल टाइम्स। तो अगर आपने उसको रिपीट नहीं किया तो इट मींस यू ओनली नीड टू अपडेट एट ओनली वन प्लेस। तो मतलब इस किस्म के जो ऑपरेशंस हैं हम आगे इनको एग्जांपल से भी देखेंगे, लेकिन कीप इन माइंड कि जी अपडेट जो हैं दैट आर फिर आपकी मिनिमाइज, और मतलब वो आपके कम स्टेप्स होंगे प्लस आपकी डाटा इनकंसिस्टेंसीज के, जो कि हमारा एक मेजर अगेन ऑब्जेक्टिव है डेटाबेस अप्रोच का कि हमने डाटा को इनकंसिस्टेंट फॉर्म में नहीं रखना, ठीक है जी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात वही कि जी जो फाइल आपका साइज है या स्टोरेज स्पेस है उसकी रिक्वायरमेंट जो है वो दैट इज़ मिनिमाइज्ड, और उसके स्टोरेज स्पेस मिनिमाइज होने का मतलब मकसद क्या है कि यू आर बेसिकली रिड्यूसिंग योर कॉस्ट। अब कीप इन माइंड के जी इफ़ यू वांट टू अंडरस्टैंड दीज कॉन्सेप्ट्स के जी डाटा रिडंडेंसी या जो अपडेट एनोमलीज हैं, मसलन ये क्या होती हैं, इनके इफेक्ट क्या होते हैं, तो
आई विल एक्सप्लेन दीज कॉन्सेप्ट्स विद द हेल्प ऑफ एन एग्जांपल. तो मैं इसको जो है इस एग्जांपल के थ्रू एक्सप्लेन करूंगा ताकि आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो जाए, और फिर आपको अफादियत, जो नॉर्मलाइजेशन की अफादियत है या अहमियत है कि नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस जो हम अप्लाई करते हैं वो क्यों करते हैं, फिर आपको बड़े अच्छे अंदाज में जो है ये क्लियर हो जाएगा कि ये क्यों हम करते हैं. तो उसको समझने के लिए आप ये देख लें कि हम दो रिलेशंस यूज़ कर रहे हैं. एक स्टाफ का रिलेशन जिसमें स्टाफ की इंफॉर्मेशन है, स्टाफ नंबर है, स्टाफ नेम है, पोजीशन है, सैलरी है, और ब्रांच नंबर एक एट्रीब्यूट है जो कि फॉरेन की के तौर पे काम कर रहा है. एक ब्रांच का रिलेशन है जिसमें ब्रांच नंबर प्लस उस ब्रांच का एड्रेस है, और एक और तीसरा रिलेशन है जो इन दो रिलेशंस का एक अल्टरनेटिव वे है इसको रिप्रेजेंट करने का कि हम दोनों की इंफॉर्मेशन एक ही में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और वो है स्टाफ ब्रांच का रिलेशन. तो स्टाफ नंबर, स्टाफ नेम, तो मतलब इसके सारे एट्रीब्यूट्स आपने इकट्ठे कंबाइन करके एक ही टेबल में रख लिए. तो अब हम देखेंगे कि अगर हम ये स्टाफ ब्रांच रिलेशनशिप यूज़ करें या इसका अल्टरनेटिव ये दो स्मॉलर रिलेशन यूज़ करें तो इनमें क्या फ़र्क होगा, और किस तरह नॉर्मलाइजेशन को हम यूज़ करेंगे बेसिकली इन चीज़ों से अवॉइड करने के लिए. ये इनका सैंपल डाटा है जो कि आप पहले भी देख चुके हैं मुख्तलिफ एग्जांपल्स में, जब हमने डीएमएल या डीडीएल परफॉर्म की थी तो उसके अंदर आपने इस इंस्टेंस को देखा था खास तौर पे डीएमएल के हवाले से. तो आप जस्ट देख लें कि स्टाफ ब्रांच के अंदर वही इंफॉर्मेशन हमने कंबाइन करके लिख दी है. तो इसमें थोड़ा सा अगर आप देखें तो इसमें आप देखते हैं कि कुछ रेपिटिशन हो रही है. मसलन देखें कि जी फ़र्ज़ करें कि जो आपका ब्रांच की इंफॉर्मेशन है वो हर एम्प्लॉय के लिए रिपीट हो रही है. मसलन देखें जो B005 का इंफॉर्मेशन है और उसका एड्रेस है, अगर और भी एम्प्लॉयज़ ऐसे हैं, स्टाफ मेंबर ऐसे हैं, तो उनके लिए रिपीट हो रहा है. तो ये जब इस किस्म की सिचुएशन होगी जो कि रिडंडेंट इंफॉर्मेशन है, तो इससे हमें क्या क्या इशूज़ जो है वो दरपेश होंगे. अब कीप इन माइंड कि वेन एवर देर इज़ अ रिडंडेंसी, राइट, तो देन देर कुड बी सर्टन अपडेट एनोमलीज, एंड दीज अपडेट एनोमलीज कुड रिजल्ट इन डेटा इनकन्सिस्टेंसी और डेटा लॉस. के जी आपका ये मुख्तलिफ मतलब आपके साथ प्रॉब्लम्स आ सकते हैं कि डेटा इनकन्सिस्टेंसी भी हो सकती है, डेटा लॉस भी हो सकता है. तो देर आर थ्री मेन टाइप्स ऑफ अपडेट एनोमलीज. एक तो हमने डेटा रिडंडेंसी की भी बात की, इट्स ऑल्सो अ काइंड ऑफ एनोमली, लेकिन जो इसके अलावा जो टाइप्स हैं वो हमारी तीन हैं. एक इंसर्शन एनोमली है, एक डिलीशन एनोमली है, और एक मॉडिफिकेशन एनोमली है. अब कीप इन माइंड कि जैसे मैंने डिस्कस किया कि मैं आपको ये बताना चाहता हूँ पहले ये कि जब आपको पता चलेगा कि इन अपडेट एनोमलीज से क्या जो है बेसिकली नुकसान हो सकता है अगर आपके टेबल्स के अंदर ये मौजूद होंगे, अगर रिडंडेंसी मौजूद है और उसके नतीजे में फिर ये अपडेट एनोमलीज एग्जिस्ट कर सकती हैं, तो हम देखते हैं कि क्या क्या इश्यूज जो है वो अराइज हो सकते हैं. तो पहली हम जो एनोमली है उसको डिस्कस करते हैं कि जी फ़र्ज़ करें कि अब ये रिलेशन है आपका स्टाफ का, ठीक है, स्टाफ ब्रांच का जो, ठीक है, हम इसको यूज़ करते हैं, और वी आर आस्क्ड कि जी आप एक नया स्टाफ मेंबर आया उसका डाटा एंटर करें. तो सपोज़ जी स्टाफ का मैं तमाम डाटा एंटर कर रहा हूँ, और सपोज़ उसकी ब्रांच नंबर B003 है, ठीक है. तो अब जो B003 की जो एड्रेस है एग्जैक्टली मुझे वही दोबारा टाइप करना पड़ेगा, कहीं मैंने टाइपिंग में गलती कर दी, कोई और गड़बड़ कर दी, तो अब क्या होगा कि आपका जो डेटाबेस है दैट वुड बी इनकंसिस्टेंट, ठीक है जी. क्या मतलब कि जी मैंने स्टाफ की बाकी इन्फॉर्मेशन तो एंटर कर ली, मैंने कहा जी B003, लेकिन जो उसका एड्रेस था ब्रांच का B003 का जो कि 163 मेन स्ट्रीट है, मैंने 163 की जगह मैंने कोई 165 कर दिया. तो अब एक जगह पे ब्रांच नंबर B003 का जो डाटा एड्रेस आ रहा है वो 163 मेन स्ट्रीट आ रहा है, और एक और जगह पर जो है वो 165 आ रहा है. तो इट मीन्स एक ही चीज़ के बारे में जो मुख्तलिफ इन्फॉर्मेशन पड़ी है, तो इट मीन्स कि जी आपका डेटाबेस इनकन्सिस्टेंट स्टेट. तो आप ये देख सकते हैं कि ये जो है एक इंसर्शन एनोमली की टाइप है कि जी जब आपने इस तरह अपने टेबल्स रखे होंगे जिसमें आपकी रेपिटेशन हो रही है, तो उस सूरत में जब भी आप कोई चीज ऐड कर रहे हैं तो यू हैव टू मेक श्योर कि जी आप कहीं गलती से कोई गलत डाटा एंटर नहीं कर लेते. तो अगर गलत करते हैं तो उससे क्या होगा कि आपका डेटाबेस इनकंसिस्टेंट स्टेटमेंट चला जाएगा. दूसरी इंसर्शन जो एनोमली है उसकी जो एग्जाम्पल है वो ये है कि सपोज यू आर आस्क्ड टू एड
अ ब्रांच, ठीक है जी, आप एक ब्रांच की इंफॉर्मेशन एंटर करना चाह रहे हैं, लेकिन स्टिल मतलब वो ब्रांच नहीं स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन देर इज नो एम्प्लॉयज असाइन टू दैट पर्टिकुलर ब्रांच. तो अब अगर इस पर्टिकुलर स्टाफ ब्रांच रिलेशन को अगर हम यूज करना चाहें तो हम तो उसको यूज नहीं कर सकते बेसिकली नई ब्रांच की इंफॉर्मेशन ऐड करने के लिए. क्यों? क्योंकि स्टाफ नंबर इसके अंदर इट इज एक्टिंग एज अ प्राइमरी की, और प्राइमरी की मतलब जब तक हम ब्रांच की इंफॉर्मेशन ऐड नहीं कर सकते जब तक कोई उससे एसोसिएटेड स्टाफ नहीं होगा. तो मसलन हम ये तो नहीं कर सकते ना कि ब्रांच नंबर की वैल्यू दे दें, ब्रांच एड्रेस की दे दें, बाकी सारे एट्रीब्यूट जो है वो छोड़ दें. तो ये एक और जो है वो इंसर्शन एनोमली की एग्जांपल है कि हम अगर ये काम करना चाहें तो हम ये नहीं कर सकते. तो ये हमने एक टाइप की एनोमली पढ़ ली. जब हमारे रिलेशंस जो हैं वो वेल स्ट्रक्चर्ड नहीं होंगे तो फिर ये सिचुएशन जो है वो अराइज हो सकती है. जो डिलीशन एनोमली है हमारे, डिलीशन एनोमली ये है, इसी एग्जाम्पल को लेते हैं. मिसाल के तौर पर आप SA9 जो आपका एम्प्लॉय है, स्टाफ मेंबर है, उसको ले लें. सपोज हम जो है, जैसा कि हम ये ज्यूम कर लें कि फिलहाल जो हमारा डेटाबेस है यही है. तो अगर इस डेटाबेस को देखें तो इससे हमें ये लगता है कि जो बी ब्रांच है उसके अंदर यही एक एम्प्लॉय है. तो सपोज जी ये बंदा हमें छोड़ के चला जाता है एंड वी वांट टू डिलीट द रिकॉर्ड ऑफ द B007, तो सॉरी SA9 एम्प्लॉय का, तो उसका नुकसान क्या होगा कि उसके साथ साथ ये एम्प्लॉय का रिकॉर्ड तो जाएगा ही जाएगा, ब्रांच की इंफॉर्मेशन भी चली जाएगी, लेकिन हमने ब्रांच की इंफॉर्मेशन तो हमने खत्म नहीं करनी थी. तो दिस इज एन एग्जांपल ऑफ डिलीशन एनोमली. इसी तरह जो अपडेट एनोमली है वो भी एग्जिस्ट कर सकती है. अपडेट एनोमली की एग्जाम्पल ऐसे लेते हैं कि फर्ज करें कि जो आपकी ब्रांच B003 थी इसको शिफ्ट कर दिया गया नई बिल्डिंग में. तो नई बिल्डिंग में जब शिफ्ट किया गया तो इसका एड्रेस चेंज हो गया. तो अब जब एड्रेस चेंज हुआ तो इट मींस इस ब्रांच के अंदर जितने मतलब इस टेबल स्टाफ ब्रांच के अंदर जितने एम्प्लॉयज जिनकी ब्रांच B003 है उन सब के लिए एड्रेस की फील्ड जो है वो अपडेट होगी. तो इट मींस इफ अब इस सिचुएशन में तो तीन सिर्फ स्टाफ मेंबर्स ऐसे हैं जिनका ब्रांच जो है वो B003 है, तो सिर्फ तीन रिकॉर्ड्स अपडेट होंगे. लेकिन आप हमेशा जब डेटाबेस को अपने जहन में रखें तो आप याद रखें कि बहुत सारे रिकॉर्ड्स होंगे. और सपोज इफ देर आर थाउजेंड्स रिकॉर्ड या थाउजेंड से भी ज्यादा रिकॉर्ड्स हैं जिनका ब्रांच जो है वो B003 है, तो इट मींस यू नीड टू अपडेट ऑन थ्री डिफरेंट प्लेसेस, राइट. तो अब ये जो है ये आपके तीनों किस्म की एनोमलीज हैं जो कि इस स्ट्रक्चर ऑफ रिलेशन के साथ जो है वो आ सकती हैं. अपडेट एनोमलीज जिसमें इंसर्शन की एनोमली है, जिसमें डिलीशन की एनोमली है और अपडेट की एनोमली है. लेकिन अगर हम वेल स्ट्रक्चर्ड रिलेशन यूज करें बजाय स्टाफ ब्रांच रिलेशन के, हम इनको छोटे टेबल्स में जैसे ब्रांच का अलहदा और स्टाफ का अलहदा जो है वो टेबल मेंटेन करें जो कि एक सूटेबल रिलेशन होगा, तो फिर क्या होगा कि फिर ये अपडेट एनोमलीज जो है वो नहीं आएंगी. हम दोबारा उन सारे प्रोसेसेस को चेक करते हैं जी. सपोज इफ यू वांट टू इंसर्ट अ न्यू रिकॉर्ड एक स्टाफ का, तो कोई मसला नहीं है. आपने रिकॉर्ड इंसर्ट किया और आपने यहां पे सिर्फ ब्रांच नंबर उसका देना है. अगर वो B003 है तो B003 ऑटोमेटिकली, क्योंकि ये जो ब्रांच नंबर है ये फॉरन की कॉन्स्ट्रेंट, फॉरन की है, तो फॉरन की या रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कॉन्स्ट्रेंट क्या है कि जो इस एट्रीब्यूट की वैल्यू होनी चाहिए दैट शुड आइदर बी फ्रॉम द ब्रांच नंबर ऑफ द ब्रांच टेबल या फिर नल होनी चाहिए. तो मतलब अगर हमको गलती से B0010 कर देते हैं, ठीक है, या B00 कोई ऐसी ब्रांच कर देते हैं जो एग्जिस्ट ही नहीं करती जो ब्रांच के टेबल में, तो वो कभी भी हमें ऐसा डाटा एंटर नहीं करेगा, नहीं देगा DBMS, ठीक है. तो हमारा ये मसला हल हो गया. सपोज जी हमने दूसरी इंसर्शन एनोमली की एग्जांपल दी थी कि हम एक नई ब्रांच की इंफॉर्मेशन ऐड करना चाहते हैं लेकिन अभी उसका कोई भी एम्प्लॉय नहीं है, कोई स्टाफ नहीं है, तो वी कैन ईजिली डू दैट एंड वी कैन इंसर्ट अ न्यू रिकॉर्ड इन द ब्रांच रिलेशन, कोई मसला नहीं है. अच्छा, अब हमने जो डिलीट की जो है वो अगर हमने किया, तो डिलीट अगर फर्ज करें जी मैं SA9 इधर से कर भी देता हूं तो ब्रांच नंबर B003 की जो इंफॉर्मेशन है वो तो ब्रांच के टेबल में पड़ी है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा. इसी तरह
मैं अगर अपडेट करना चाहता हूं एड्रेस ब्रांच B003 का, तो मुझे सिर्फ एक जगह पे करना पड़ेगा जो कि ब्रांच का टेबल है, और ब्रांच के टेबल में मैं B003 के अगेंस्ट जो है एड्रेस चेंज कर दूंगा। बाकी जो स्टाफ के टेबल में जो यूज हो रहा है वो तो सिर्फ ब्रांच नंबर हो रहा है, तो इट मींस कि देयर इज नो डिफरेंस। तो जो अपडेट करना पड़ेगा वो जस्ट एक जगह पे करना पड़ेगा। तो आई होप कि आपको ये चीज क्लियर होगी होगी कि जी क्या इनके दरमियान जो है फर्क होता है अगर हमारे वेल नॉर्मलाइज रिलेशन ना हो और अगर उसके मुकाबले में अननॉर्मलाइज रिलेशन हो, तो किस तरह अपडेट अनोमलीज जो है हमारे उन ऑपरेशंस को इफेक्ट कर सकती हैं और डेटाबेस में इनकंसिस्टेंसी लेके आ सकती हैं। आई होप, अगर मतलब ये अब बुनियादी चीज़ है कि आपको क्लियर होना चाहिए कि अगर आपके वेल सूटेबल रिलेशंस नहीं होंगे, वेल स्ट्रक्चर रिलेशन नहीं होंगे, तो फिर क्या हमें नुकसान होगा। आई होप इट्स क्लियर टू यू। अब कीप इन माइंड के इफ वी वांट टू अवॉइड दीज एनोमलीज, वेदर इट्स रिडंडेंसी या जो मुख्तलिफ अपडेट एनोमलीज हैं, तो व्हाट वी कैन डू के वी कैन डिकम्पोज दी लार्ज रिलेशंस जो कि हमारे प्रॉपरली स्ट्रक्चर्ड नहीं है, उनको स्मॉलर रिलेशंस में जो है वो हम जो है वो डिकम्पोज कर सकते हैं। एंड कीप इन माइंड के दिस डिकम्पोजिशन शुड वी हैव द सर्टन प्रॉपर्टीज़, के पहली बात है कि देयर शुड बी अ लॉसलेस जॉइंट प्रॉपर्टी। ठीक है, हमेशा जब भी हम इस तरह का एक बड़े रिलेशन को डिकम्पोज करते हैं स्मॉलर रिलेशंस के अंदर, तो कीप इन माइंड के जी देयर इज़ अ लॉसलेस जॉइंट प्रॉपर्टी दैट इंश्योर्स के एनी इंस्टेंस ऑफ द ओरिजिनल रिलेशन कैन बी आइडेंटिफाइड फ्रॉम द कोरस्पॉन्डिंग इंस्टेंसेज इन द स्मॉलर रिलेशंस, के जो रिजल्ट या जो टेबल आपका ओरिजिनल मतलब हालत में था, आप उसी को दोबारा या उसका किसी भी इंस्टेंस को अचीव कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ द स्मॉलर टेबल्स, के आप उन स्मॉलर टेबल्स का जॉइन लगा के आप वही आप जो है फाइनल ओरिजिनल रिलेशन जो है वो आप ऑब्टेन कर सकते हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट ये बात कि अगर आपने किसी किस्म का कॉन्स्ट्रेंट कोई लगाया था ओरिजिनल रिलेशन के ऊपर और आपने वही कॉन्स्ट्रेंट्स अगर स्मॉल रिलेशंस पे लगा दिए, तो इट मींस के वो ओरिजिनल रिलेशन के भी अगर कोई कॉन्स्ट्रेंट हैं तो वो उसी तरह काम करेंगे जैसे आपके उन स्मॉल रिलेशंस के ऊपर हैं। तो मतलब आपको ये नहीं करना पड़ेगा कि आपको उन टेबल्स को ज्वाइन करके और फिर आप उसको वेरीफाई करें कि आया कि वो कॉन्स्ट्रेंट कहीं वायलेट हो रहा या नहीं हो रहा। तो इट मींस के जी अगर आपने स्मॉलर जो है वो रिलेशंस के ऊपर कोई कॉन्स्टेंट लगाए हैं, तो वो इफेक्टिवली जो ओरिजिनल रिलेशन के ऊपर कोई अगर आपका मतलब था बड़ा रिलेशन था, तो वो सेम वो काम करेंगे। तो मतलब ये दो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हैं, अगर आप उनको डिकम्पोज करते हैं तो उससे रेलेवेंट। अगला जो कॉन्सेप्ट है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस, मसलन अगर आप नॉर्मलाइजेशन को समझना चाहते हैं तो यू नीड टू अंडरस्टैंड द फंक्शनल डिपेंडेंसीज, के फंक्शनल डिपेंडेंसी का कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ नहीं आएगा तो आपको नॉर्मलाइजेशन समझ नहीं आएगी। तो आज का हमारा जो लेक्चर का फोकस होगा वो इसी के ऊपर होगा और हम देखेंगे कि फंक्शनल डिपेंडेंसी क्या होती है और इसकी मुख्तलिफ टाइप्स जो हैं वो क्या होती हैं। तो पहली बात यह है कि हम क्या करते हैं, हम फंक्शनल डिपेंडेंसी को डिफाइन करते हैं, इसकी डेफिनेशन देखते हैं, फॉर्मल डेफिनेशन क्या है, फिर इसको मुख्तलिफ एग्जाम्पल्स की मदद से हम समझने की कोशिश करेंगे। तो कीप इन माइंड के जी इट कुड बी डिफाइंड एज सपोज देर आर टू एट्रीब्यूट्स, के जी इफ ए एंड बी आर एट्रीब्यूट्स ऑफ रिलेशन आर, बी इज फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन ए। ठीक है जी, कि हम कहते हैं कि जो एट्रीब्यूट बी है दैट इज फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन एट्रीब्यूट ए, और इसको लिखा कैसे जाता है, इसको लिखा जाता है ए एरो बी। तो ये जो राइट साइड पे है इट इज के जी ये वाला जो एट्रीब्यूट है बी इज फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन द एट्रीब्यूट दैट इज ऑन द लेफ्ट साइड। कब, इफ ईच वैल्यू ऑफ ए इन आर इज एसोसिएटेड विद एग्जैक्टली वन वैल्यू ऑफ बी इन आर, के जी जब भी ए की हम एक वैल्यू की बात करें तो उसके अगेंस्ट ए की वैल्यू आए। व्हाट डज इट मीन, मतलब ये अब बड़ी खास बात है कि मसलन हमने ये देखना है कि किसी भी टेबल के अंदर हमने जो मुख्तलिफ एट्रीब्यूट्स हैं, बेसिकली फंक्शनल डिपेंडेंसीज हम थोड़ी देर में देखेंगे कि वो उन एट्रीब्यूट्स के दरमियान रिलेशनशिप को डिफाइन करती है। तो
हम ये देखेंगे कि हम कहते हैं जी कोई भी एट्रीब्यूट किसी के ऊपर फंक्शनली डिपेंडेंट तब होता है जब जो लेफ्ट हैंड साइड वाला एट्रीब्यूट है उसके अगेंस्ट हमें राइट हैंड साइड वाले एट्रीब्यूट की एग्जैक्टली एक वैल्यू मिले. व्हाट डज इट मीन? मसलन आप देखें कि जैसे आप देखें जी कोई भी स्टाफ नंबर है, जैसे एक पर्टिकुलर स्टाफ नंबर है, जैसे मैं आपको एग्जांपल दिखाऊं टेबल की. मसलन देखें आप SL21 को लें, तो SL21 जब भी हम कहेंगे उसके अगेंस्ट हमें स्टाफ नेम हमेशा क्या मिलेगा? जॉन वाइट मिलेगा. ठीक है, तो वी कैन से कि जी स्टाफ नेम इज फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन स्टाफ नंबर. इसको ज़्यादा बेहतर तरीके से आप समझना चाहें तो आप देखें कि मसलन जी हम ये कहते हैं कि जैसे हमारे मुल्क में नेशनल आईडी कार्ड नंबर है, CNIC कंप्यूटराइज नेशनल आईडी कार्ड नंबर, तो एक नेशनल आईडी कार्ड नंबर के अगेंस्ट हमेशा एक पर्टिकुलर नेम होगा, एक पर्टिकुलर एड्रेस होगा, और मतलब एक एक ही बंदे की इंफॉर्मेशन होगी. ये नहीं है कि एक आईडी कार्ड नंबर मतलब दो लोगों को नहीं असाइन हो सकता, मुख्तलिफ हमेशा उसके अगेंस्ट वही बंदा होगा जिसका वो आईडी कार्ड नंबर है. इसी तरह पासपोर्ट की एग्जांपल ले लें, इसी तरह कोई भी और ऐसा यूनिक आइडेंटिफायर है, कोई बैंक अकाउंट की ले लें, बैंक अकाउंट नंबर किसी एक पर्टिकुलर कस्टमर के लिए होगा. तो मसलन जब भी हम कहते हैं कि जी जो बाकी तमाम एट्रीब्यूट्स हैं जो राइट साइड पर होते हैं दैट ऑलवेज बेसिकली आर फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन दी एट्रीब्यूट्स दैट आर ऑन दी लेफ्ट साइड. और उसकी खास बात यह है कि जो लेफ्ट साइड का हर एट्रीब्यूट है उसके अगेंस्ट हमेशा राइट साइड वाले एट्रीब्यूट की हमेशा एक ही वैल्यू आएगी, एक से ज्यादा उसकी वैल्यूज नहीं आएंगी. लेकिन हम देखेंगे कि रिवर्स इज नॉट ट्रू. मसलन फर्ज करें, देखें कि मैं कहता हूं जी एक सपोज एक स्पेसिफिक CNIC नंबर है 61101 एंड सो ऑन, तो उसके अगेंस्ट एक बंदा मसलन फर्ज करें जी उसका नाम है मोहम्मद अली. ठीक है, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि स्टाफ नेम इज फंक्शनली डिपेंडेंट. हम ये तो कह सकते हैं कि स्टाफ नेम इज फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन स्टाफ नंबर, या हम कहते हैं जी कि एक नेम इज डिपेंडेंट अपॉन CNIC, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि CNIC इज डिपेंडेंट अपॉन जो है वो नेम. उसकी वजह यह है कि मोहम्मद, हम ये कभी नहीं कर सकते कि मोहम्मद अली के हैं और उसके अगेंस्ट बहुत सारे डिफरेंट CNIC मतलब बहुत सारे लोगों के जो नाम हो सकते हैं वो मोहम्मद अली हो सकते हैं. तो जितने मोहम्मद अली होंगे उनके अपने अपने आईडी कार्ड नंबर होंगे. तो अब रिवर्स जो होता है उसमें मैपिंग जो है वो 1-to-1 भी हो सकती है और 1-to-many भी हो सकती है. लेकिन हमने देखना है कि हम हमेशा जो है वो लेफ्ट से राइट की तरफ 1-to-1 मैपिंग के जो है या 1-to-1 रिलेशनशिप में इंटरेस्टेड होते हैं. अब कीप इन माइंड कि दिस फंक्शनल डिपेंडेंसी इज अ प्रॉपर्टी ऑफ द मीनिंग और सेमेंटिक्स ऑफ द एट्रीब्यूट्स इन अ रिलेशन. व्हाट डज इट मीन? कि वी आर बेसिकली अगेन इंटरेस्टेड विद द सेमांटिक्स और मीनिंग ऑफ द एट्रीब्यूट्स, कि जी उन एट्रीब्यूट्स को किस पर्पज के लिए यूज किया जा रहा है. उनके अगर मीनिंग हमें समझ होंगे तो हमें उनका रिलेशनशिप समझने में भी आसानी होगी. और इसको अल्टरनेटिव वे में कैसे लिखा जा सकता है कि मसलन हम ये भी जैसे ए एरो बी है तो इसको हम इस तरह अगर राइट से लेफ्ट पढ़ें तो हम कहते हैं जी बी इज फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन ए. लेकिन अगर इसको लेफ्ट टू राइट पढ़ना हो तो वी से कि ए फंक्शनली डिटरमिन्स बी. तो दिस इज एन अल्टरनेटिव वे टू रिप्रेजेंट दिस फंक्शनल डिपेंडेंसी. एक और जो कॉन्सेप्ट जो कि इंपॉर्टेंट है इसके हवाले से वो डिटरमिनेंट का है. जो डिटरमिनेंट होता है जो लेफ्ट साइड पे आपके एट्रीब्यूट होते हैं जो फंक्शनल डिपेंडेंसी में, वो जो है वो आपका डिटरमिनेंट कहलाता है. तो डिटरमिनेंट ऑफ अ फंक्शनल डिपेंडेंसी रेफर्स टू द एट्रीब्यूट और ग्रुप ऑफ एट्रीब्यूट. आप ये भी देख लें कि आपके बाजूकत वो सिंगल एट्रीब्यूट हो सकता है या ग्रुप ऑफ एट्रीब्यूट हो सकते हैं, कंपोजिट एट्रीब्यूट हो सकता है ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ द एरो. तो जो ए है, अब इसमें देखें कि इसको रिप्रेजेंट करने के डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन ए एरो बी, कि जी बी इज फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन ए और जो ए हमारा है दैट इज डिटरमिनेंट, और जो राइट साइड पे एट्रीब्यूट्स होते हैं दे आर कॉल्ड डिपेंडेंट्स इसके ऊपर. तो वो डिटरमिन करता है और ये वाले डिपेंड कर रहे होते हैं उसके ऊपर. अब हम इसी चीज को अगर एग्जांपल्स जो हमारी ड्रीम होम की केस स्टडी है उसके हवाले से देखना चाहें तो वी से दी कि जी हर एक पर्टिकुलर स्टाफ नंबर जो है उसकी एक पोजीशन होगी. मींस कि जी पोजीशन इज फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन स्टाफ नंबर, या हम कहते हैं कि स्टाफ नंबर फंक्शनली डिटरमिन्स पोजीशन, कि जी एक पर्टिकुलर स्टाफ मेंबर की एक ही पोजीशन होगी, एक स्पेसिफिक पोजीशन होगी. अगर वो मैनेजर है तो मैनेजर होगी,
सुपरवाइजर है तो सुपरवाइजर होगी, लेकिन रिवर्स इज नॉट ट्रू। ठीक है, आप देखें कि उसकी मैपिंग जो है 1-to-1 है कि जी आप कहते हो कि SL21 जैसे है, SL21 इज मतलब उसकी हमेशा जो पोजीशन है वो मैनेजर आएगी, लेकिन हम इसको रिवर्स साइड में पढ़ना चाहें तो वो 1-to-1 जरूरी नहीं है। तो फंक्शनल डिपेंडेंसी तभी होती है जब लेफ्ट टू राइट आपकी 1-to-1 जो है वो रिलेशनशिप हो। तो आप देखें कि अगर राइट साइड से आप देखें कि आपको जी हाँ, अगर मैं कहूँ मैनेजर तो मैनेजर के अगेंस्ट तो बहुत सारे स्टाफ नंबर आ सकते हैं, जितने भी स्टाफ नंबर्स हैं जो कि मैनेजर हैं, तो उसमें SL21 भी आ सकता है, कोई और भी आ सकता है। तो जैसे SG5 है वो भी मैनेजर है, तो इसलिए हम ये तो कहते हैं कि जो फंक्शनल डिपेंडेंसी है कि जी पोजीशन इज फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन स्टाफ नंबर, ये तो ट्रू है। ठीक है, ये है, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि जो स्टाफ नंबर इज फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन पोजीशन, क्योंकि इसमें जो आपकी रिलेशनशिप है वो 1-to-many बन रहा है कि मैनेजर के अगेंस्ट आपको 2 स्टाफ नंबर मिलेंगे। फिर आपको क्लियर नहीं होगा कि आप किस की बात कर रहे हैं, कि आप SL21 की बात कर रहे हैं या SG21 की बात कर रहे हैं। तो मतलब इस किस्म की सिचुएशन में ये फंक्शनल डिपेंडेंसी एग्जिस्ट नहीं करेगी। अब इसको इसको अगर आप, जैसे मैंने कहा कि मतलब ये आप एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि यू नीड टू अंडरस्टैंड कि जी आपका जो लेफ्ट टू राइट है वो हमेशा जो है 1-to-1 का रिलेशनशिप होना चाहिए, लेकिन दी ऑन जो अपोजिट साइड है उसमें 1-to-1 भी हो सकता है और 1-to-many भी हो सकता है। ठीक है, लेकिन कीप इन माइंड कि वी आर ऑलवेज इंटरेस्टेड इन 1-to-1 फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, के जी हमेशा जो लेफ्ट वाली जो फंक्शनल डिपेंडेंसी की जैसे डेफिनेशन भी है कि हमेशा जो लेफ्ट टू राइट जो है वो हमेशा एक एग्जैक्ट एक वैल्यू के साथ एसोसिएशन है उसकी। ठीक है, तो हमने हमेशा 1-to-1 रिलेशनशिप को अपने जहन में रखना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि जो फंक्शनल डिपेंडेंसी है इट इज अ प्रॉपर्टी ऑफ रिलेशनल स्कीमा। राइट, इट मीन्स, वॉट डज इट मीन? इट इज प्रॉपर्टी ऑफ रिलेशनल स्कीमा और इंटेंशन, नॉट प्रॉपर्टी ऑफ अ पर्टिकुलर इंस्टेंस ऑफ द स्कीमा और एक्सटेंशन। कि जी ये नहीं कि करंटली आपके अगर डेटाबेस में 6 रोज हैं और उस 6 रोज के लिए वो, अगर आपने सिर्फ ये नहीं देखना कि उस सैंपल डाटा के लिए जो है ये डिपेंडेंसी एग्जिस्ट करती है, फंक्शनल डिपेंडेंसी एग्जिस्ट करती है, आपने ये देखना है कि आइंदा फ्यूचर में भी, मतलब फॉर ऑल द टाइम्स आपने चेक करना होता है कि ये डिपेंडेंसी एग्जिस्ट करनी चाहिए। मतलब फर्ज करें अभी आप देखते हैं कि जी जो SL21 है उसके अगेंस्ट जो नेम है दैट इज जॉन वाइट, आप अब ये कह सकते हो कि जी जो एस नेम है दैट इज फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन स्टाफ नंबर, लेकिन अब भी फर्ज करें आपके जो स्टाफ मेंबर्स में कोई भी बंदा जॉन वाइट का नहीं है, तो अब आपकी ये फंक्शनल फंक्शनल डिपेंडेंसी भी एग्जिस्ट करती है कि जी आपका जो स्टाफ नंबर है दैट इज बेसिकली डिपेंडेंट ऑन जो है स्टाफ नेम, फंक्शनल डिपेंडेंट ऑन स्टाफ नेम। मींस के जी जब भी हम कहेंगे जॉन वाइट तो उसके अगेंस्ट हमेशा SL21 आएगा, लेकिन ये सोचें कि ये अभी के लिए तो ट्रू है, लेकिन जब एक वक्त ऐसा आया कि एक और बंदा जिसका नाम जॉन वाइट है जब वो उसका रिकॉर्ड एंटर हो गया तो फिर अब ये ट्रू नहीं रहेगी। तो आपने जस्ट ये नहीं देखना होता कि करंट आपकी डेटाबेस के इंस्टेंस के हवाले से फंक्शनल डिपेंडेंसीज नहीं देखनी होती, बल्कि द फंक्शनल डिपेंडेंसी शुड बी फॉर ऑल टाइम्स। तो आपने इस हवाले से जो है वो सोचना होता है। तो इसकी एग्जाम्पल जैसे मैं आपको डिस्कस कर चुका हूँ कि जो स्टाफ नंबर है दैट डिटरमिन्स द स्टाफ नेम बट इट होल्ड्स फॉर ऑल द टाइम, कि हमेशा एक पर्टिकुलर स्टाफ मतलब नंबर के अगेंस्ट एक नाम होगा, वही वाला नाम होगा एग्जैक्टली। ठीक है, लेकिन ये नहीं कह सकते कि स्टाफ नेम फंक्शनली डिटरमिन स्टाफ नंबर, मतलब ये मे बी करंट आपकी इंस्टेंस जिसमें जॉन वाइट एक ही है उसके लिए तो हो सकता है, लेकिन एक और जॉन वाइट आ गया तो फिर ये आपकी फंक्शनल डिपेंडेंसी ट्रू नहीं रहेगी। तो आपने हमेशा इस चीज़ के ऊपर फोकस करना होता है कि फंक्शनल डिपेंडेंसीज ऐसी आपने आइडेंटिफाई करनी होती हैं दैट शुड बी ट्रू फॉर दी ऑल टाइम्स। जो फंक्शनल डिपेंडेंसी के अंदर एक और चीज़ जो इम्पॉर्टेंट है कि कीप इन माइंड कि इट इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि यू हैव टू लुक फॉर दी फंक्शनल डिपेंडेंसीज दैट शुड हैव मिनिमल नंबर ऑफ एट्रीब्यूट्स इन द डिटर्मिनेंट। ठीक है जी, क्योंकि आपने हमेशा जो है ऐसे डिटर्मिनेंट्स को प्रेफर करना होगा। हम अभी थोड़ी देर में देखेंगे कि इन फंक्शनल डिपेंडेंसीज को हम यूज़ किसके लिए करेंगे, तो हम देखेंगे कि हम प्राइमरी कीज़ के लिए इसको यूज़ करेंगे। तो आपने इस चीज़ को इंश्योर करना होगा कि आपके डिटर्मिनेंट्स में जो है वो मिनिमल एट्रीब्यूट्स होने चाहिए। और कीप इन माइंड कि जी
जो आपके राइट हैंड साइड पे एट्रीब्यूट्स हैं वो फंक्शनली बेसिकली डिपेंडेंट होंगे इन लेफ्ट साइड वालों के ऊपर. तो हम कहते हैं अब हम दो और मुख्तलिफ हमारी टाइप की फंक्शनल डिपेंडेंसीज हैं, हम उनको ज़रा देख लेते हैं कि जो टाइप्स हैं. एक हमारी फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी है. तो फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी ये कहती है कि अगर आप, पहली बात यह है कि उसकी खास बात ये होती है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक ये होती है कि लेफ्ट साइड पे आपके मिनिमल एट्रीब्यूट्स होने चाहिए. और लेफ्ट साइड वाले को एट्रीब्यूट्स को हम क्या कह रहे थे, डिटर्मिनेंट कह रहे थे. इसको अगर फॉर्मली डिफाइन करना चाहें तो वो ये है कि फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी इंडिकेट्स दैट इफ एंड बी, इफ ए एंड बी आर एट्रीब्यूट्स ऑफ द रिलेशन, बी इज फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन ए इफ बी इज फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन ए बट नॉट ऑन एनी प्रॉपर सबसेट ऑफ ए. मीन्स के अगर कोई मल्टीपल एट्रीब्यूट है लेफ्ट हैंड साइड पे डिटर्मिनेंट में, तो अगर कोई ऐसी सिचुएशन है कि आपके जो राइट साइड के एट्रीब्यूट है दे आर नॉट, दे आर जो है ऑल्सो डिपेंडेंट ऑन सबसेट ऑफ द जो है डिटर्मिनेंट या लेफ्ट हैंड साइड के, तो इस सिचुएशन में जो है वो फिर ये फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी नहीं होगी. तो फुल कभी होगी जब वो सबसेट के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होंगे बल्कि एज अ होल उसके ऊपर होंगे. तो इसमें ज़्यादा रिकमेंडेशन यही है कि आपके जो आपके एट्रीब्यूट हों वो अगर कम से कम हों, मिनिमल हों, तो वो ज़्यादा मुनासिब रहेगा. इसको एक और अंदाज में भी जो है वो डिफाइन कर सकते हैं कि फंक्शनल डिपेंडेंसी ए determines B or B is functionally dependent upon A is a full functional dependency if removal of any attribute. अब A को आप ऐसे assume करें कि उसके अंदर multiple attributes हैं, तो आप ये करें कि अगर A के अंदर जो attributes थे उनमें से आपने कुछ उसमें से निकाल दिए, तो अगर आप उसको remove कर देते हैं तो then it results in the dependency no longer existing, कि आप मज़ीद वो functional dependency exist नहीं करती. तो इस situation में जो होगी वो क्या होगी, ये full functional dependency होगी. मिसाल के तौर पे हम देखें तो जो आपका तमाम एट्रीब्यूट्स हैं स्टाफ के रिलेशन के अंदर, वो सारे के सारे जो है वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहे हैं, स्टाफ नंबर के ऊपर कर रहे हैं. ठीक है, तो अब स्टाफ नंबर इसका तो सबसेट, स्टाफ नंबर का सबसेट बन ही नहीं सकता, ये खुद एक ही एट्रीब्यूट है. तो इट मींस के जी ये जो डिपेंडेंसी है ये फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी है. क्यों? क्योंकि तमाम एट्रीब्यूट जो राइट साइड पे हैं वो डिटर्मिनेंट पे कम्प्लीटली डिपेंडेंट है उसके सबसेट के ऊपर. मतलब चूंकि उसका सबसेट पॉसिबल ही नहीं है, खाली सेट होगा तो वो हम उसको कंसिडर नहीं करते. तो ये जो है फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी की एग्जाम्पल है. ऑन दी अदर हैंड जो पार्शनल फंक्शनल डिपेंडेंसी होती है वो इसी से निकली है कि जी अगर ये सिचुएशन हो, हम तो कह रहे थे ना कि वो प्रॉपर सबसेट पे ना हो डिटर्मिनेंट के, तो अगर हम ये कहें कि हाँ जी प्रॉपर सबसेट पे भी डिपेंडेंट हो जाए, या अगर आप उसके एट्रीब्यूट जो डिटर्मिनेंट के हैं उसमें से कोई एट्रीब्यूट निकाल दें और स्टिल फंक्शनल डिपेंडेंसी एग्जिस्ट करें, तो इस किस्म की सिचुएशन को हम क्या कहेंगे, पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी. तो पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी कुड बी आइडेंटिफाइड और डिफाइंड एज के जी इंडिकेट्स दैट इफ ए एंड बी आर एट्रीब्यूट्स ऑफ अ रिलेशन, बी इज पार्शियली फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन ए इफ बी इज फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन एनी प्रॉपर सबसेट ऑफ ए. मतलब वो फिर ए के ऊपर कंप्लीटली ना हो बल्कि उसके सबसेट पे भी हो, तो इस किस्म की सिचुएशन पे हम कहते हैं कि ये पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी है. इन अदर वर्ड्स अगेन वी से जी ए फंक्शनल डिपेंडेंसी ए आर ओ बी इज अ पार्शली फंक्शनल डिपेंडेंसी इफ देयर इज सम एट्रीब्यूट दैट कैन बी रिमूव फ्रॉम ए. सपोज के जी ए वॉज अ कंपोजिट एट्रीब्यूट, तो अगर उनमें से कुछ एट्रीब्यूट हमने रिमूव भी कर दिए बट स्टिल द फंक्शनल डिपेंडेंसी एग्जिस्ट, तो इस किस्म की जो सिचुएशन होगी वो पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी कहलाएगी. मिसाल के तौर पे जैसे आप देखें कि जी हम कहते हैं कि स्टाफ नंबर और एक पर्टिकुलर स्टाफ नेम के अगेंस्ट हमेशा एक पर्टिकुलर ब्रांच नंबर होगा. तो जैसे हमने कहा था कि वी ऑलवेज गो फॉर द मिनिमल एट्रीब्यूट्स इन द डिटर्मिनेंट, तो हम कोई भी जो है वो इस चीज़ को इंश्योर करते हैं क्योंकि ये हमारी पार्शियल डिपेंडेंसी की एग्जांपल है कि जी आप ब्रांच नंबर देखें. हम ये बात ठीक है कि ब्रांच नंबर या बाकी तमाम एट्रीब्यूट्स जो हैं वो स्टाफ नंबर प्लस स्टाफ नेम पे जो है वो डिपेंड करते हैं, लेकिन आप देखें कि अगर हम डिटर्मिनेंट जो कि स्टाफ नंबर और एस नेम है उसमें से स्टाफ नेम निकाल भी दें तो स्टिल दिस फंक्शनल डिपेंडेंसी एग्जिस्ट. इट मींस के अब ये जो फंक्शनल डिपेंडेंसी है इट्स अ पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी. क्यों? क्योंकि ये ब्रांच नंबर जो है दैट एग्जिस्ट ऑन द सबसेट ऑफ द डिटर्मिनेंट जो कि स्टाफ नंबर है उस पर जो है वो एग्जिस्ट करता है.
तो इसलिए इस किस्म की जो डिपेंडेंसी होती है वो फंक्शनल डिपेंडेंसी होती है, लेकिन पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी होती है। और कीप इन माइंड के जी, मतलब इन दोनों चीज को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनका इस्तेमाल नॉर्मलाइजेशन में होना है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इनको अच्छी तरह समझ लें, ताकि आपको फिर नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस के अंदर फिर कोई मसला दरपेश नहीं होगा। क्योंकि जितनी भी नॉर्मलाइजेशन की टेक्निक्स हैं या फॉर्म्स हैं हम देखेंगे, उन सब में जो है ये फंक्शनल डिपेंडेंसीज के ऊपर, सिवाय जो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म है उसके अलावा जो है वो तमाम फंक्शनल डिपेंडेंसीज के ऊपर एग्जिस्ट करती हैं। अब इसको समराइज करना चाहें तो अगेन हमेशा जो है फंक्शनल डिपेंडेंसी के लिए वन टू वन रिलेशनशिप होता है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, लेकिन जैसे मैंने बताया कि अगर अपोजिट साइड से देखें तो इट कुड बी वन टू वन या वन टू मेनी। दूसरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फंक्शनल डिपेंडेंसी की ये होनी चाहिए कि इट शुड होल्ड फॉर ऑल द टाइम। मैंने पहले डिस्कस किया कि ये नहीं कि आपने करंट अपने डेटाबेस में डाटा देख के उससे नहीं डिसाइड कर लेना कि ये फंक्शनल डिपेंडेंसी है, बल्कि उसको फ्यूचर के लिए भी देखना है कि अगर ये, जैसे मैंने कहा था कि एक जॉन वाइट का बंदा अभी नहीं है, एक ही है, तो अभी तो हम कह सकते हैं कि जॉन वाइट के अगेंस्ट हमेशा एक ही स्टाफ नंबर होगा, लेकिन अगर जब दो जॉन वाइट आ गए तो फिर उसके अगेंस्ट जो है एक ही स्टाफ नंबर नहीं होगा बल्कि मल्टीपल स्टाफ नंबर होंगे। तो फंक्शनल डिपेंडेंसी के लिए मैंडेटरी है कि फ्रॉम लेफ्ट टू राइट जो है आपकी एग्जैक्टली वन टू वन का रिलेशनशिप होना चाहिए। और तीसरी बात यह है कि इंपॉर्टेंट चीज जो फंक्शनल डिपेंडेंसी के लिए, जो कि नॉर्मलाइजेशन में यूज होगी, तो हम कहते हैं कि द डिटर्मिनेंट हैज द मिनिमल नंबर ऑफ एट्रीब्यूट्स नेसेसरी टू मेंटेन द डिपेंडेंसी विद एट्रीब्यूट्स ऑन द राइट हैंड साइड। इट मींस कि वी आर ऑलवेज इंटरेस्टेड इन द फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी, नॉट इन द पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसीज। तो अब तीन चीजें आपको बड़ी क्लियरली समझ होनी चाहिए। पहली बात कि फंक्शनल डिपेंडेंसी होती क्या है, वो कैसे होती है जी, कि हमेशा जो लेफ्ट साइड का एट्रीब्यूट है दैट शुड डिटरमिन द राइट साइड। मींस के जी जो लेफ्ट साइड का और राइट साइड का रिलेशनशिप है एट्रीब्यूट्स का आपस में, वो वन टू वन होना चाहिए। दूसरी बात कि दिस डिपेंडेंसी शुड होल्ड फॉर ऑल द टाइम। और तीसरी बात यह है कि डिटर्मिनेंट में कम से कम एट्रीब्यूट्स होने चाहिए, दैट शुड बी बेसिकली यूज टू मेंटेन दैट फंक्शनल डिपेंडेंसी। मीन्स के वी आर ऑलवेज इंटरेस्टेड इन द फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी। एक और जो डिपेंडेंसी है जिसमें हम इंटरेस्टेड होंगे फॉर द सेक ऑफ नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस, दैट इज कॉल्ड द ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी। और ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी जो है अगेन जो है दैट इफ दैट एग्जिस्ट इन द रिलेशन, कोई भी टेबल्स के अंदर एग्जिस्ट करती है, तो इट कुड रिजल्ट इन द अपडेट एनोमलीज। एंड यू नो कि वी वांट टू अवॉइड द अपडेट एनोमलीज, और उसकी वजह हमने बड़ी अच्छी तरह से देख ली है कि हम क्या करेंगे। तो ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी को हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। सपोज वी हैव ए बी एंड सी एट्रीब्यूट्स, देर आर थ्री डिफरेंट एट्रीब्यूट्स ऑफ अ रिलेशन, सच दैट इफ ए functionally determines B, or in other words B is functionally dependent on A, C is functionally dependent upon B, then it means ki ji C is transitively dependent on A via B, lekin iske liye shart ye hai ki A is not functionally dependent on B or C. To kehne ka maqsad ye hai ki if B is functionally dependent upon A or C is functionally dependent upon B, to in other words C is functionally dependent upon A via B, और जो कंडीशन है कि A जो है दैट शुड नॉट बी फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन B और C, तो इस किस्म की जो कंडीशन होगी दैट इज कॉल्ड अ ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी। और ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी की भी आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। मिसाल के तौर पे अगर आप देखें जो हमारा स्टाफ ब्रांच का रिलेशनशिप था, अगर उसमें देखें तो हम देखते हैं कि जो स्टाफ के तमाम एट्रीब्यूट्स हैं, जैसे स्टाफ नेम, पोजीशन, सैलरी, ब्रांच नेम, ब्रांच नंबर, ब्रांच एड्रेस, ये सारे जो है डिपेंडेंट है किसके ऊपर, स्टाफ नंबर के ऊपर। इसी तरह हम ये देखते हैं कि जो ब्रांच एड्रेस है दैट इज बेसिकली डिपेंडेंट अपॉन ब्रांच नंबर, के वो एड्रेस किसी स्पेसिफिक ब्रांच का है। तो इन अदर वर्ड्स ब्रांच, देयर एग्जिस्ट अ ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी, मींस के जो ब्रांच एड्रेस है दैट इज डिपेंडेंट अपॉन स्टाफ नंबर, ट्रांजिटिवली डिपेंडेंट अपॉन स्टाफ नंबर वाया बेसिकली ब्रांच नंबर। तो मतलब हमने इस किस्म की जो डिपेंडेंसीज हैं उनको आइडेंटिफाई करना है कि अगर वो ट्रांजिटिव डिपेंडेंसीज एग्जिस्ट तो नहीं कर रही हमारे टेबल के अंदर। अब जो फंक्शनल डिपेंडेंसीज हैं उनको आइडेंटिफाई करना, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज जो नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस है दैट इन्वॉल्व्स बेसिकली
आइडेंटिफाइंग दीज फंक्शनल डिपेंडेंसीज, और हम देखेंगे कि हम फंक्शनल डिपेंडेंसीज को कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं. कीप इन माइंड के जी आइडेंटिफाइंग ऑल द फंक्शनल डिपेंडेंसीज बिटवीन अ सेट ऑफ एट्रीब्यूट्स इज रिलेटिवली सिंपल इफ द मीनिंग्स ऑफ द एट्रीब्यूट्स आर क्लियरली अंडरस्टूड. के जी अगर आपको ईजीली पता है कि ये कौन सा एट्रीब्यूट उसका क्या मकसद है, तो देन यू आर ईजीली एबल टू आइडेंटिफाई द रिलेशनशिप बिटवीन दोज एट्रीब्यूट्स, फिर आपको कोई मसला नहीं होगा. और कीप इन माइंड कि जी दिस इंफॉर्मेशन शुड बी प्रोवाइडेड बाई द एंटरप्राइज इन द फॉर्म ऑफ डिस्कशंस विद द यूजर्स, कि आप यूजर्स के साथ डिस्कस करके इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, या जो डॉक्यूमेंटेशन है जैसे यूजर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन है उससे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं. तो मतलब ये कोई इतना मुश्किल नहीं होता है. एट्रीब्यूट्स जो कि ई आर मॉडल के थ्रू आपके पास आ चुके हैं, रिलेशनल मॉडल में आ चुके हैं, तो अब आपको कोई इतना मसला नहीं होना चाहिए कि कौन सा एट्रीब्यूट का क्या पर्पज़ है, और उनके मीनिंग्स अगर आपको क्लियर हैं तो देन यू आर ईजिली एबल टू अंडरस्टैंड द रिलेशनशिप बिटवीन दोज एट्रीब्यूट्स. लेकिन जी व्हाट इफ के इफ दैट इंफॉर्मेशन इज अनअवेलेबल, मतलब कि आपका यूजर भी नहीं है जिनके साथ आप कंसल्ट कर सकें, या आपकी डॉक्यूमेंटेशन भी अवेलेबल नहीं है, तो देन इट इज द कॉमन सेंस और द एक्सपीरियंस ऑफ द डेटाबेस डिजाइनर के फिर वो जिस सिस्टम के लिए काम कर रहा है, जिसके लिए डेटाबेस डिजाइन कर रहा है, तो देन ही शुड यूज हिज कॉमन सेंस और द एक्सपीरियंस टू बेसिकली प्रोवाइड द मिसिंग इंफॉर्मेशन के जी कौन सा एट्रीब्यूट होने चाहिए, कौन से लॉजिकली रिलेटेड है, एंड सो ऑन. तो मतलब ये सारी जो फंक्शनल डिपेंडेंसीज हैं फिर उसने खुद से आइडेंटिफाई करनी होती है. अब अगर स्टाफ ब्रांच रिलेशन है उसके अंदर हम फंक्शनल डिपेंडेंसीज को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, सपोज वी एज्यूम कि जी हम एक एजम्पशन भी करते हैं कि जी द पोजिशन हेल्ड एंड अ ब्रांच डिटरमिन्स अ मेंबर ऑफ स्टाफ सैलरी, के मतलब किसी एक पर्टिकुलर पोजीशन और किसी एक पर्टिकुलर ब्रांच के अगेंस्ट एक स्पेसिफिक सैलरी, अगर ये अजम्पशन भी है तो व्हाट काइंड ऑफ बेसिकली फंक्शनल डिपेंडेंसीज आर देयर. तो हम जो फंक्शनल डिपेंडेंसीज आइडेंटिफाई करते हैं वो मुख्तलिफ किस्म की हैं. जैसे हम कहते हैं जी तमाम जो एट्रीब्यूट्स हैं जैसे स्टाफ नेम, पोजीशन, सैलरी, ब्रांच नंबर, ब्रांच एड्रेस, दे आर फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन स्टाफ नंबर, के हर स्टाफ के अगेंस्ट एक पर्टिकुलर नेम होगा, पोजीशन, सैलरी, ब्रांच नंबर, ब्रांच एड्रेस होगा. ठीक है, हमेशा एक ही वैल्यू मिलेगी, लेकिन इसका रिवर्स ट्रू नहीं है. ठीक है, इसका रिवर्स डिफरेंट हो सकता है. इसी तरह हम देखते हैं कि एक ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी भी एग्जिस्ट करती है कि ब्रांच नंबर के ऊपर डिपेंड कर रहा है ब्रांच एड्रेस, ब्रांच एड्रेस इज फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन ब्रांच नंबर. इसी तरह हम कहते हैं जी कि रिवर्स भी इसका ट्रू है, ये दोनों तरफ से एग्जिस्ट करती है कि हर ब्रांच नंबर के अगेंस्ट एक ही ब्रांच, इटली ये भी ट्रू है, ये दोनों तरह से एग्जिस्ट करती है. लेकिन मैंने बताया था कि हर केस में ये रिवर्स एग्जिस्ट नहीं करता, लेकिन कुछ केसेस में रिवर्स एग्जिस्ट कर सकता है. इसी तरह जो हमने अजम्पशन ली थी कि हर एक स्पेसिफिक ब्रांच पे एक खास पोजीशन की एक सैलरी है, तो इट मींस के एक स्पेसिफिक ब्रांच और एक स्पेसिफिक पोजीशन के लिए हम हमेशा एक ही सैलरी की वैल्यू होगी, तो इट इज़ डिपेंडेंट अपॉन दिस सैलरी जो है वो ब्रांच नंबर और पोजीशन के ऊपर. इसी तरह ब्रांच एड्रेस और पोजीशन के ऊपर भी ये डिपेंड कर रहा है. तो ये हमने मुख्तलिफ आइडेंटिफाई कर ली फंक्शनल डिपेंडेंसीज. अच्छा, बाज़ औक़ात ये भी हो सकता है कि मसलन आपके पास सैंपल डाटा है और उसकी मदद से भी जो है वो आप फंक्शनल डिपेंडेंसीज आइडेंटिफाई कर सकते हैं. तो सपोज देयर इज़ एन, हम अज्यूम करते हैं कि हमारे पास एक रिलेशन है जिसके ये ए बी सी डी ई एट्रीब्यूट्स हैं और कुछ सैंपल डाटा हमारे पास उसके अंदर मौजूद है, और वी अज्यूम कि यही डाटा है जो हमारा डैट विल बी ट्रू फॉर ऑल द टाइम्स. के जी हम यही कहते हैं कि मतलब है तो थोड़ा सा डाटा, लेकिन हम समझते हैं कि ये यही डाटा होगा, इसके अलावा कोई डाटा नहीं आ सकता, मतलब यही पॉसिबल उसकी वैल्यूज़ हैं, यही इंस्टेंस हमेशा रहेगी. तो मतलब इस किस्म की सिचुएशन में जो है वो कैसे जो है वो एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है. तो लेट्स लुक एट दिस एग्जाम्पल. मिसाल के तौर पर ये आपका सैम्पल रिलेशन है, ए बी सी डी और ई एट्रीब्यूट्स हैं और कुछ डाटा इनका दिया हुआ है. तो फर्ज करें हम एक एट्रीब्यूट से स्टार्ट करते हैं, ए से. ठीक है, पहले हम एट्रीब्यूट पर एट्रीब्यूट देखते हैं और फिर कम्बिनेशन के साथ भी देखते हैं. हम देखते हैं कि अगर ए एट्रीब्यूट के अंदर स्मॉल ए की वैल्यू हो तो उसके लिए हमेशा जो है बी की एट्रीब्यूट की वैल्यू बी है और वो स्मॉल बी में है. ठीक है, अगर ए की वैल्यू ए बी भी हो सकती है, ए के अगेंस्ट डी वैल्यू भी हो सकती है. ठीक है, ई के अगेंस्ट बी भी हो सकती है, ई के अगेंस्ट डी भी हो सकती है, और ए के अगेंस्ट एफ भी हो सकती है, और ई के अगेंस्ट एफ भी हो सकती है. ठीक है, तो हमें लगता है
जो अब आपका जो लेफ्ट साइड वाला एट्रीब्यूट है, तो ए के अगेंस्ट जो है हमें एग्जैक्टली हमेशा एक स्पेसिफिक वैल्यू है, बी भी है, डी भी है और एफ भी है. लेकिन हम अगर देखें कि हम सिर्फ बी को देखें, तो बी के मतलब जो बी एट्रीब्यूट है उसकी वैल्यू जो स्मॉल बी है, स्मॉल बी के अगेंस्ट ए भी आता है और ई भी आता है. लेकिन जो कैपिटल ए से एट्रीब्यूट बी के तरफ हम देखते हैं कि वन टू वन रिलेशनशिप है, तो मतलब ये एक डिपेंडेंसी एग्जिस्ट कर सकती है. इसी तरह अगर आप देखें तो जो आपका एट्रीब्यूट बी की वैल्यूज हैं और जो एट्रीब्यूट सी की वैल्यूज हैं उनके दरमियान जरा रिलेशनशिप को गौर से देखें कि आप देखते हैं कि बी के अगेंस्ट जो है वो आपको जेड मिल रहा है और बी के अगेंस्ट आर मिल रहा है, डी के अगेंस्ट भी जेड मिल रहा है और डी के अगेंस्ट आर मिल रहा है. तो इट मींस कि ये पॉसिबल नहीं है. लेकिन अगर इसको ए के साथ ही कंपेयर करें, मतलब ए और सी को कंपेयर करें, तो देखें ए के अगेंस्ट हमेशा जेड की वैल्यू आ रही है सी में और ई के अगेंस्ट हमेशा आर आ रहा है. और जो आपका दो ही एट्रीब्यूट्स हैं, हाँ जी, तो मतलब जेड और आर ही आ रहे हैं. तो अगेन ए और सी के दरमियान भी हम देखते हैं कि फंक्शनल डिपेंडेंसी एग्जिस्ट करती है, लेकिन रिवर्स ट्रू नहीं है. इसी तरह हम देखें तो ए के अगेंस्ट ए और डी के दरमियान अगर हम एट्रीब्यूट्स के दरमियान रिलेशनशिप देखें तो ए के अगेंस्ट डब्ल्यू मिल रहा है, ई के अगेंस्ट भी डब्ल्यू मिल रहा है और जो ए के अगेंस्ट एस भी मिल रहा है. तो इट मींस कि ए के अगेंस्ट अब वन टू वन नहीं है, ए के अगेंस्ट डब्ल्यू भी मिल रहा है, ए के अगेंस्ट एस भी मिल रहा है. तो ये अब चीज़ सही नहीं है क्योंकि ये वन टू मेनी हो गया है, तो ये वाली डिपेंडेंसी एग्जिस्ट नहीं करती. ए और ई के दरमियान देखें तो ए के अगेंस्ट एक दफ़ा क्यू मिल रहा है और ए के अगेंस्ट एक दफ़ा टी मिल रहा है, तो मतलब ये भी अब पॉसिबल नहीं है. अब इसी तरह बी और बाकी सारों को भी आप देखें तो आप देखेंगे कि फ्रॉम लेफ्ट टू राइट आप चेक कर लें, चाहे इंडिविजुअल एट्रीब्यूट्स को और फिर एज अ कम्बिनेशन लेके, तो आप देखेंगे कि देयर एग्जिस्ट ओनली फ्यू फंक्शनल डिपेंडेंसीज. और उनको अगर देखें तो हम देखते हैं कि ए जो सी है दैट इज बेसिकली फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन सी इज फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन ए. जो हम देखते हैं कि ए जो है ए की हर वैल्यू के लिए हमेशा एक वैल्यू है सी की, वो हमेशा वन टू वन का रिलेशनशिप है. लेकिन जो हमारा ए और बी के दरमियान है वो नहीं है. वो उसकी वजह ये है कि देखें ए के अगेंस्ट एक दफ़ा बी की वैल्यू आ रही है और एक दफ़ा ए के अगेंस्ट डी की वैल्यू आ रही है, तो ये एग्जिस्ट नहीं करती. इसी तरह सी की हर वैल्यू के अगेंस्ट भी एक ही है, तो मतलब आप देख सकते हैं कि रिवर्स भी ट्रू है कि जी हमेशा जेड के अगेंस्ट ए आ रहा है, आर के अगेंस्ट ई आ रहा है. तो मतलब अगर हम एज्यूम कर लें जैसे हमने किया हुआ है कि यही इंस्टेंस होगी, इसके अलावा नहीं होगी, तो अब ये डिपेंडेंसी हमें नज़र आती है. इसी तरह आप देखें बी के जो है दैट डिटरमिन्स डी, कि बी के अगेंस्ट हमेशा W आएगा, D के अगेंस्ट हमेशा W आएगा, F के अगेंस्ट हमेशा S आएगा. लेकिन इसका रिवर्स ट्रू नहीं है. W के अगेंस्ट देखें B भी आ सकता है और D भी आ सकता है. तो दिस इज हाउ. और फाइनल जो आपकी डिपेंडेंसी है कि A और B मिलके जो है वो फंक्शनली डिटरमिन कर रहे हैं E को, तो ये आपकी फंक्शनल डिपेंडेंसी है जो कि आपकी एफ डी से रिप्रेजेंट किया गया है कि जी एट्रीब्यूट A और B दोनों मिल के जो है उनकी E एट्रीब्यूट को जो है वो डिटरमिन कर रहे हैं. तो अब अगर हम इनको देखें तो हमारी चार किस्म की जो फंक्शनल डिपेंडेंसीज हैं कि सी इज़ फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन ए, ए इज़ फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन सी और डी इज़ फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन बी और ई इज़ फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन ए और बी, तो ये हमने चार फंक्शनल डिपेंडेंसीज जो है वो आइडेंटिफाई की हैं. और इसी तरह हमने स्टाफ ब्रांच में भी कुछ आइडेंटिफाई की थी. अब एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आपने समझनी है कि जो ये फंक्शनल डिपेंडेंसीज हैं इनको आइडेंटिफाई हम किस लिए कर रहे हैं. वी नीड टू बेसिकली स्पेसिफाई द सेट ऑफ इंटीग्रिटी कॉन्स्ट्रेंट्स, ठीक है, इनकी मदद से दैट मस्ट होल्ड ऑन अ रिलेशन. और जो सबसे पहला जो इंटीग्रिटी कॉन्स्ट्रेंट है वो आपको पता है कि एंटिटी इंटीग्रिटी कॉन्स्ट्रेंट है, जो मीन्स के जी आपका प्राइमरी की वाला, कि जी आपकी प्राइमरी की जो है वो रिपीट नहीं होनी चाहिए और उसमें नल नहीं आना चाहिए. तो मतलब दीज फंक्शनल डिपेंडेंसीज या जो जो हमारे होती हैं ये जो एग्जिस्ट कर रही होती हैं किसी भी रिलेशन के अंदर, दे हेल्प अस टू आइडेंटिफाई प्राइमरी कीज बेसिकली, कि इन फंक्शनल डिपेंडेंसीज की मदद से हम उस रिलेशन की प्राइमरी की जो है वो भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं. तो इट इज़ बेसिकली यूज्ड टू आइडेंटिफाई द प्राइमरी कीज. अगर स्टाफ ब्रांच रिलेशन की बात करें तो उसमें पांच फंक्शनल डिपेंडेंसीज हैं. उसमें डिटर्मिनेंट्स जो हैं वो स्टाफ नंबर है,
ब्रांच नंबर है, ब्रांच एड्रेस है, ब्रांच नंबर और पोजीशन है, और ब्रांच एड्रेस और पोजीशन है. अब कीप इन माइंड कि फर्स्ट वी हैव टू आइडेंटिफाई ऑल द कैंडिडेट कीज, और कैंडिडेट की डेफिनेशन क्या है, दैट शुड यूनिकली आइडेंटिफाई ईच टुपल ऑफ द टेबल और रिलेशन. ठीक है, तो अब हम देखेंगे कि जरूरी नहीं है कि हर डिटर्मिनेंट जो दैट इज अ कैंडिडेट की, मतलब ये जरूरी नहीं है. तो ऑल एट्रीब्यूट्स दैट आर नॉट पार्ट ऑफ द की शुड बी फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन द की. एक बात अब हमेशा याद रखनी है कि जितने भी एट्रीब्यूट्स जो की का पार्ट नहीं है, कैंडिडेट की का पार्ट नहीं है, दे शुड ऑलवेज बी डिपेंडेंट ऑन द की एट्रीब्यूट. ठीक है जी, अब इसको अगर गौर से देखें इन सारे डिटर्मिनेंट्स को, तो इसमें हमें एक कैंडिडेट की नजर आती है, और वो कौन सी है, चूंकि एक ही कैंडिडेट की है तो वही हमारी प्राइमरी की होगी. जो स्टाफ नंबर है दैट इज अ कैंडिडेट की, बाकी कोई भी जो आपके डिटर्मिनेंट्स हैं या एट्रीब्यूट्स हैं वो उसको यूनिकली आइडेंटिफाई नहीं करते. जैसे आप देखते हो ब्रांच नंबर वो रिपीट हो रहा है, ब्रांच एड्रेस रिपीट हो रहा है मुख्तलिफ स्टाफ के लिए, ब्रांच नंबर प्लस पोजीशन मल्टीपल रिपीट हो रही है, ब्रांच एड्रेस और पोजीशन ये भी रिपीट हो रही है. कीप इन माइंड कि ये डिटर्मिनेंट्स तो जरूर हैं, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि कैंडिडेट कीज भी हों. तो मतलब आपने ये सिर्फ ये नहीं कि मतलब अगर वो फंक्शनल डिपेंडेंसी को एग्जिस्ट करती है तो उसके जितने भी डिटर्मिनेंट्स होंगे वो सारे कैंडिडेट कीज नहीं होंगे, तो आपने इस चीज को इंश्योर करना है. अब अगर इसी तरह आप जो सैंपल रिलेशन जो हमने यूज किया था, जिसमें हमने यूज की थी, तो हम देखते हैं कि जो अकेला ए है वो भी एज अ यूनिक काम नहीं कर सकता कैंडिडेट की, क्योंकि कैंडिडेट की शर्त क्या है कि रिपीट नहीं होनी चाहिए. तो आप देखें जरा उस रिलेशन में जाके, तो आप देखें कि ए में रेपिटेशन हो रही है एट्रीब्यूट की, बी की भी रेपिटेशन हो रही है, सी में भी रेपिटेशन हो रही है, डी में भी रेपिटेशन हो रही है, और ई में भी. तो मैं इंडिविजुअली कोई भी जो एट्रीब्यूट है वो एक्ट नहीं कर सकता एज अ प्राइमरी की या कैंडिडेट की. तो अब आप उसमें अगर गौर करें तो आप देखें कि आपके डिटर्मिनेंट्स जो हैं वो ए बी सी और ए और बी हैं. तो अब आप देखते हैं कि जो ए और बी हैं उनकी वैल्यू कोई भी जो है एज अ कम्बिनेशन कंपोजिट जो है वो डुप्लीकेट या रिपीट नहीं हो रही. तो उसमें एक ही कैंडिडेट की है. और एक और खास बात ये होनी चाहिए कि जितने बाकी एट्रीब्यूट्स हैं नॉन की एट्रीब्यूट्स, दे ऑल शुड बी डिपेंडेंट ऑन द प्राइमरी की. तो आप देखें कि जो ए है वो सी को डिटरमिन कर रहा था, जो सी है वो ए को डिटरमिन कर रहा था, जो बी है वो डी को कर रहा था. तो मतलब जब इस किस्म की सिचुएशन हो कि आपके कंपोजिट एट्रीब्यूट हो, तो जो चाहे वो इंडिविजुअली या एज अ कम्बिनेशन जो है वो बाकी तमाम नॉन की एट्रीब्यूट्स हैं, दे शुड बी फंक्शनली डिपेंडेंट अपॉन दी कैंडिडेट की. इन दिस केस के जी ए को और बी को हम देखें तो ये मतलब इंडिविजुअली प्लस मिल के जो है ये बेसिकली तमाम जो अदर बाकी एट्रीब्यूट्स हैं नॉन की एट्रीब्यूट्स ये इनके ऊपर डिपेंडेंट हैं. तो मतलब आपने हमेशा ये जहन में रखना होता है कि जितने भी आपके उस टेबल के अंदर या रिलेशन के अंदर एट्रीब्यूट्स हैं जो कि कैंडिडेट की का पार्ट नहीं है, दे शुड ऑल बी डिपेंडेंट ऑन दी कैंडिडेट की, या जो आपकी प्राइमरी की है उसके ऊपर उनको डिपेंड करना चाहिए. डियर स्टूडेंट्स, आज जो है आज का लेक्चर हमारा इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमने नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस जो है उसको सीखना है. और जैसे कि मैंने बताया कि ये एक रिकमेंडेड प्रोसेस है, कोई मैंडेटरी नहीं है. अगर आप इसको अप्लाई करते हैं अपने डेटाबेस डिज़ाइन के ऊपर तो इसका रिजल्ट क्या होता है कि आपके जो डेटाबेस होती है वो एक नॉर्मलाइज्ड फॉर्म में आ जाती है, सूटेबल फॉर्म में आ जाती है. और उस सूटेबल फॉर्म में आने का फ़ायदा क्या होता है कि आपकी जो वो जो रिडंडेंसी की वजह से इनकन्सिस्टेंसीज आ सकती थी या जो अपडेट एनोमलीज के इश्यूज आ सकते थे आप उनसे बच जाते हो. और उसको समझने के लिए अभी तक देखें हमने नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस एक्चुअली देखा नहीं है, हमने अभी उसको अप्लाई करना स्टार्ट नहीं किया, लेकिन इस पोजीशन में हम उसके जो प्री रिक्विजिट नॉलेज है जो हमारे पास होना चाहिए उस नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस को समझने के लिए, हम उसके ऊपर इस लेक्चर में हमने कॉन्सेंट्रेट किया. उसके लिए जो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे, जैसे हमने पहले ये देखा कि नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस हम करेंगे क्यों, उसका हमें फ़ायदा क्या है, अगर वो नहीं करते तो हमने देखा कि इनकन्सिस्टेंसीज या रिडंडेंसी अगर होगी तो वो क्या इशूज़ आएंगे, फिर अपडेट एनोमलीज हमने देखी. अगली बात जो हमने ये देखी कि जी
कुछ रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट थे नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस के हवाले से जो बेसिकली समझने ज़रूरी है नॉर्मलाइजेशन को समझने के लिए, जिनमें फंक्शनल डिपेंडेंसी क्या होती है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, आई रिपीट कि जी आपको बहुत अच्छी तरह इसकी अंडरस्टैंडिंग हो, अगर नहीं होगी तो आपको फिर नॉर्मलाइजेशन जो है, नॉर्मलाइजेशन बहुत आसान है अगर आपको ये बेसिक्स क्लियर हैं तो। और हमने टाइप्स देखी फंक्शनल डिपेंडेंसीज की कि जी फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी क्या होती है और जिसमें हम बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे, पार्शल जो है फंक्शनल डिपेंडेंसीज क्या होती हैं, ट्रांजिटिव फंक्शनल डिपेंडेंसी क्या होती है। फिर हमने ये देखा कि जो हमारा फोकस होगा वो किसके ऊपर होगा जी, पहली बात ये है कि हमने तमाम जो हमारी फंक्शनल डिपेंडेंसीज हैं उनको देखना है, जो फुल फंक्शनल डिपेंडेंसीज हों इन के जी कैसे कि लेफ्ट टू राइट हमेशा वन टू वन का रिलेशनशिप होना चाहिए उनके दरमियान। दूसरी इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक क्या होनी चाहिए उसकी, कि दे शुड होल्ड, दिस फंक्शनल डिपेंडेंसी शुड होल्ड फॉर ऑल द टाइम्स। और तीसरी इंपॉर्टेंट ये कि डिटर्मिनेंट में कम से कम एट्रीब्यूट्स हों। फिर हमने सीखा कि कैसे हम मुख्तलिफ रिलेशंस के ऊपर जो है वो फंक्शनल डिपेंडेंसीज को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, एक हमने एग्जांपल को लेके भी और एक सैंपल डाटा की मदद से भी उसको हमने आइडेंटिफाई किया। और फिर हमने देखा कि कैसे ये जो फंक्शनल डिपेंडेंसीज हैं दे विल बी यूज टू आइडेंटिफाई दी प्राइमरी कीज, और या जो कॉन्स्ट्रेंट्स हैं जो किसी भी रिलेशन के हवाले से उस ऑर्गेनाइजेशन के स्पेसिफिक जो उस टेबल्स के ऊपर होंगे या उस डेटाबेस के ऊपर होंगे, तो हम कैसे उनको इन्फोर्स करते हैं विद द हेल्प ऑफ दीज जो है फंक्शनल डिपेंडेंसीज, और मतलब इस प्रोसेस को यूज़ करते हैं वैलिडेट करने के लिए अपने डेटाबेस को कि उसके अंदर जो टेबल्स पड़े हुए हैं वो सारे के सारे जो है वो एक नॉर्मलाइज्ड फॉर्म में हैं या नहीं है। तो आज का लेक्चर हम यहाँ पे ही ख़त्म करते हैं, लेकिन अगेन आई वुड रिक्वेस्ट यू कि आप अच्छी तरह से इन बेसिक्स को क्लियर कर लें, ताकि नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम डायरेक्टली नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस जो है वो अप्लाई करके देखेंगे और उसकी कंडीशंस देखेंगे कि कैसे जो है वो नॉर्मलाइजेशन का जो प्रोसेस है वो एप्लीकेबल होता है मुख्तलिफ रिलेशंस के ऊपर। और कीप इन माइंड कि नॉर्मलाइजेशन जो है दैट इज़ परफॉर्म टू रिलेशंस, और जितने भी रिलेशंस हैं उन सब के ऊपर जो है, और हर एक नॉर्मलाइजेशन की मुख्तलिफ जो फॉर्म्स हैं हम उनको बड़ी डीपली स्टडी करेंगे। इसके साथ ही आज का लेक्चर यहाँ पे ख़त्म होता है, इंशाल्लाह अगले लेक्चर के साथ दोबारा हाजिर होंगे। अस्सलामुअलैकुम।